ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਮੰਗਾਂਗੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਾਮਰਥੀ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤੇਰਾ ਜਿੰਦਾ ਕਲਾਮ ਤੇਰਾ ਵਚਨ ਦੱਸਦਾ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਜਾਂ ਤਿੰਨ ਮੇਰੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਇਹ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾਵਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਮੇਰੇ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕੁਰਨੇਲੀਅਸ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਤੇਰੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿੰਦਾ ਕਲਾਮ ਦੱਸਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਚਾਹੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਔਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਹਾਂ ਹੀ ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਤਰ ਦੇਵਾਂਗਾ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਉੱਤਰ ਨਹੀਂ ਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤੇਰਾ ਜਲਾਲ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨਾਂ 'ਚ ਉਤਰੇ ਤੇਰੀ ਇੱਛਾ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜੋ ਸਵਰਗ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਅੱਜ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਵੀ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ ਤੇਰੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹੈਕਲ ਨੂੰ ਤੂੰ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰਾ ਜਲਾਲ ਅੱਜ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਉਤਰੇ ਹਰੇਕ ਜਨ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਜੋ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚਾਨਣ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਵਚਨ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਚਾਹਤ 'ਤੇ ਆ ਕਿ ਸਾਰਾ ਜਗਤ ਬਚਾਇਆ ਔਰ ਮੇਰੇ ਸੱਚ ਦੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਾਡੀ ਇਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਸਭਨਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਿ ਸਭ ਜਗਤ ਬਚਾਇਆ ਜਾਵੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸੱਚ ਦੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਪਹੁੰਚੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਸ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਸੇਵਕ ਦੇ ਲਈ ਸੱਚਮੁੱਚ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਕਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੱਚਮੁੱਚ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਤੱਕ ਆ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਚ ਕੇ ਅੱਜ ਦਾ ਵਚਨ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰੇ ਔਰ 100 ਗੁਣਾ ਫਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਅੱਜ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵਚਨ ਸਾਡੀਆਂ ਬਾਡੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਔਰ ਵੀ ਚੰਗਾ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋ ਵਚਨ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੋਂ ਆਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੌਲੀ ਸਪਿਰਿਟ ਤੋਂ ਆਵੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨਾਂ 'ਚ 100 ਗੁਣਾ ਫਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਚਨ ਦੀ ਆਪ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਸਮਝ ਔਰ ਬੁੱਧੀ ਆਪ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਿੱਦਾਂ ਸੁਲੇਮਾਨ ਨੂੰ ਸੂਰਯ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਔਰ ਧਰਤੀ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਔਰ ਬੁੱਧੀ ਦਿੱਤੀ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵਾ ਕਿ ਸਭਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਮਝ ਔਰ ਬੁੱਧੀ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਸਭਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਮੰਗਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਦੇ ਆਮੀਨ ਹਲੇਲੂਇਆ ਹਲੇਲੂਇਆ ਤੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਔਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਵਚਨ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਜਾਂ ਤਿੰਨ ਮੇਰੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਔਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਆਰਾਧਨਾ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਦੀ ਵਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਔਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਵਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਔਰ ਬਰਕਤ ਦੇ ਚੁੱਕਾ ਵਾ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਆਮੀਨ ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦਾ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਮਸੀਹ ਗੁਰੂ ਯੇਸ਼ੂ ਜੀ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਔਰ ਪੁੱਤਰ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸੱਚੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਜੀ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਕਲੈਪਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਨੂੰ ਠਹਿਰਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਇੱਕ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਕਲੈਪਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਸਭ ਜਣ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਸੱਚੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਲਗਾਵਾਂਗੇ
Okay.
प्यारे खुदावंद की, प्यारे खुदावंद की, आओ सना गाए प्यारे खुदावंद की, आओ सना गाए। अमीन। और सुनो, सब सुनो, तो सच्चे सर्वशक्तिमान परमेश्वर दा बहुत धन्यवाद या अज्ज दिन दे लई और परमेश्वर दी प्रेजेंस दे विच तुहाडा सब दा स्वागत या। और जो लोग मन दी तैयारी नाल आए ने, बोलो, उन्हें दी निश्चय अच हर कटी हर जरूरत नू हर इच्छा नू ओ यहोवा पर उपकारी अनुग्रहकारी परमेश्वर जिन्ने क्या मैं अब अजहा सामर्थी हाँ कि मैं हे इंसान तेरे सोचन ते मंगण तो अत वधीक कर सकदा। बोलो की कर सकदा? अत वधीक कर सकदा। और वो सब कुछ करन दी की रखदा? शक्ति रखदा। और जो इंसान जो लोग जिवें यहोशू नू परमेश्वर ने कहा व्यवस्था मतलब ये वचन जो मैं अपने दास मूसा नू दिता सी तो तू भी इन्ना उत्ते रात दिन ध्यान कर। की कर? ध्यान कर, ना दाएं ना बाएं, तू जिथे जिथे भी जावेगा मैं की होवांगा तेरे अंग ते संग होवांगा, तेरा मन कच्चा ना होवे। की ना होवे? मन कच्चा ना होवे। कदी कदी बहुत सारिया चीज़ां दे विच साडा मन की करदा? सानू दोष देंदा है। पर अगर परमेश्वर दा वचन तुहाडे जीवन च रहेगा और तुसी रात दिन उन्हां ते ध्यान करोगे तुहाडा मन तुहानू कदी भी दोष नहीं देवेगा। ठीक है? सो खास करके वर्शिप दे विच तुसी अपने आप नूं शब्दां दे उपर भी ध्यान देना है। हाँ, बोलना भी है, महिमा भी करनी है, स्तुति भी करनी है परमेश्वर की, पर वो शब्द जो आ रहे ने उन्हां नूं भी समझन दे लई ध्यान देना कि परमेश्वर किवें उन्हां शब्दां विच मेरे नाल गल कर रहे हैं। की कर रहे हैं? क्योंकि भजनों के विच भी परमेश्वर अपनी आराधना के विच भी तुहाडे नाल गल करदे ने। बोलो की करदे आ? ते तुसीं प्रेस करनी है अपने उन्हां शब्दां नूं सुन के अपने दिल तों उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर का की करना? धन्यवाद करना। आओ असी और मन लगावांगे वर्शिप दे विच और इस वर्शिप सॉन्ग दे विच अपने मन नू अपने हिरदे नू और खोल के उदे आनंद और उदी खुशी विच भर दे जावांगे। आमीन। ਤੁਹਾਡੀ ਘਰ ਸ਼ਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ 'ਚ ਇਸ ਭਜਨ ਲਈ। ਵਰਦਾਨ।
तो ठीक है जी, सर्वशक्तिमान परमेश्वर जी का बड़ा धन्यवाद। मसीह गुरु यीशु जी के सामर्थी और पवित्र नाम दे विच इस भजन दे लई हथ खरिया अपना बदौंदा ए खुदा, जाने उन्हां दी आन के बचाउंदा ए खुदा, अखां वैरी दियां बंद कर देंदा ए, हाथों को हिला दो करें।
ਵਧਾਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਜਾਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਣ ਕੇ ਬਚਾਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਅੱਖਾਂ ਵੈਰੀ ਦੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਏ ਦੁਖੀ ਦਿਲਾਂ ਚ ਆਨੰਦ ਭਰ ਦਿੰਦਾ ਏ ਜਦੋਂ ਪੌਲਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਸਮੇਂ ਲੋਕ ਮੂਸਾ ਦੀ ਵਿਵਸਥਾ ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਸੀ ਔਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਗਿਆ ਔਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਯੇਸ਼ੂ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਔਰ ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਭੇਜ ਕੇ ਉਹਦੇ ਮਨ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਔਰ ਦੁਹਾਈ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਅੱਖਾਂ ਵੈਰੀ ਦੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਏ ਦੁਖੀ ਦਿਲਾਂ ਚ ਆਨੰਦ ਭਰ ਦਿੰਦਾ ਏ ਔਖੇ ਵੇਲੇ ਜ਼ੋਰ ਬਣੇ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਔਖੇ ਵੇਲੇ ਜ਼ੋਰ ਬਣੇ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਉਹ ਹੱਥ ਖਰਿਆਂ ਲਈ ਆਪਣਾ ਵਧਾਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਯੂਸਫ ਵਰਗੇ ਖਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਖੂਹ ਚੋਂ ਕੱਢ ਲਿਆਉਂਦਾ ਏ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਝਾਤੀ ਮਾਰਾਂਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੇ ਖਰੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨੇ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਨੂੰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਯੂਸਫ ਵਰਗੇ ਖਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਖੂਹ ਚੋਂ ਕੱਢ ਲਿਆਉਂਦਾ ਏ ਕੱਢ ਕੇ ਜੇਲ ਸਲਾਖਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਰਾਜਿਆਂ ਸੰਗ ਬਿਠਾਉਂਦਾ ਏ ਕੱਢ ਕੇ ਜੇਲ ਸਲਾਖਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਰਾਜਿਆਂ ਸੰਗ ਬਿਠਾਉਂਦਾ ਏ ਉਹ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵਾਅਦੇ ਉਹ ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਕੀਤੇ ਆ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਖਰਿਆਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਦਿਖਦੇ ਆ ਉਹ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਉਹ ਹੱਥ ਖਰਿਆਂ ਲਈ ਆਪਣਾ ਵਧਾਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਹਾਂ ਹੱਥ ਖਰਿਆਂ ਲਈ ਆਪਣਾ ਵਧਾਉਂਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਆਮੀਨ ਜਿਤਨੀ ਬੜੀ ਮਹਿਮਾ ਤਾਰੀਫ ਵੀ ਉਸ ਯਹੋਵਾ ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਕੀ ਉਤਨੀ ਬੜੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ ਔਰ ਵੀ ਬੜਕਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਪਤਾ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਏ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਲੋਕ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਉਸ ਯਹੋਵਾ ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਦੀ ਆਰਾਧਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਇਸੇ ਲਈ ਬੁਲਾਏ ਗਏ ਹੋ ਕਿ ਉਸ ਖੁਦਾਵੰਦ ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋ ਬਲਦੀ ਹੋਈ ਪੱਠੀ ਔਰ ਮਹਾਸਾਗਰ ਉਹ ਨਦੀਆਂ ਚ ਤੋਂ ਡਬਾਉਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਰੱਖਦਾ ਹੋ ਕੋਈ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਛ ਵਿਗਾੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਕੋਈ ਰੋਗ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਇਸ ਸੌਂਗ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਵਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਮਨ ਫਿਰਾਉਂਦੇ ਹੋ
निश्चय हर एक व्यक्ति सगा ते बैठा उस होवा सर्वशक्तिमान उसी प्रेस दे लिए उसी महिमा दे लिए बुलाए गए हो सर्वशक्तिमान को समस्या हालात तुहाडे जीवन का किन्ना भी वड्डा आ परमेश्वर के लिए कोई भी वड्डा पर जो खरे ने दुखी ने उहदे नाल खरे ने खरिया लोगों के नाल परमेश्वर सदा उन्होंने साथ या उन्होंने नाल चलता क्यों परमेश्वर ने कहा अपने आप को चेक करो तनु अपने आप को वेखना पड़ेगा अगर अपने अंदर झाती मारोगे अपने आप को चेक करोगे मैं किस अनुसार चल रही हूं मैं किस अनुसार चल रहा हूं नाल अपने अंदर तनु देखना पड़ेगा और होएगा सब दे लिए होएगा ऐसा कोई कम नहीं है कि उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर को नहीं हो सकता कई लोग सोचते ने साडा ते असी आउंदे सी कई लोग उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर को जेड़ा इस काश अति पृथ्वी का मालिक है बोलो की आओ मालिक है कई लोग आके भी उहदे कोल इस जगह ते उहदी शरण विच आके कई सोचते नहीं जी अगर पूछा जाए हाँ जी जी की गल हो तुसी आंदे क्यों नहीं आ बोले थोड़े सामने आंदे तो है सी वेखो असी कदों दे आंदे सी असी कितनी देर आए हैं पर थोड़े सामने देख लो साडा साडा तो कोई चेंज नहीं है साडा तो कुछ भी बनया नहीं है बस उही एक दो काम होए साडे शुरू विच बाद विच ते साडा कोई काम जिहड़ा एक ते दो कर सकदा तुहाडे काम वो तुहाडे सौ हजार काम भी होण उहदे लई कोई भी वड्डे बोलो ऐसा हो सकता है कि कोई उहदी शरण विच उहदी पनाह विच आया होवे ते बेगवाह नहीं है सब तो पहला जो कोई भी व्यक्ति उत्ते मन तो विश्वास करदा उहनूं गवाह बनाउंदा आ की बनाउंदा उहनूं अपना गवाह बनाउंदा आ ताकि वह उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर की गवाही देवे इस संसार विच की देवे गवाही देवे और तुसी सब बुलाए गए हो परमेश्वर की गवाही देन दे लई सब तुसी बुलाए गए हो मैं क्या गवाही देन लई बुलाए गए हो इस दुनिया च पर इस गल दा पता तुसी लगाना है बोलो की करना तुसी लगाना है तुसी खोज करनी है तुसी हर गल जिदी तनु नहीं समझ तुसी पूछना है इदा नहीं इदा ही आए और इदा ही बैठे और इदा ही चले गए बोलो अगर तनु नहीं समझ आ रही किसी गल दी असी कादे ली हां ये टीम में बच्चे कादे ली ने तुसी मिलो असी क्यों रोज रोज पूरा हफ्ता तनु मिलते हैं समझ हो जिन्हों नहीं अजे तक मिले वो अपना अच नाम लिखावे कि सानू तुसी मिले नहीं हाँ जा सानू दसो मैनू एक समझ नहीं आ रही मेरे मैनू पता नहीं लग रहा असी तनु समझावांगे सिखावांगे ताकि तुसी उस बड़े उदार से निश्चिंत मत रह जाओ बड़े उदार से समझ हो क्योंकि नहीं अगर नॉलेज नहीं है पता नहीं है तो उस बड़े उदार से समझ नहीं है जेड़ा परमेश्वर ने इस दुनिया च प्रकट किया अपने पुत्र यीशु दे द्वारा तुसी निश्चित मत रह जायो परमेश्वर कहिंदे तुसी उत्तों बगैर ना किते रह जायो क्योंकि अगर नॉलेज नहीं है समझ नहीं आई हो सकदा अज इस जगह ते व्यक्ति आया दो वरी आया चार वरी आया छे महीने आया दो महीने आया हो सकता कल नूं उहदे जीवन च कोई प्रॉब्लम कोई समस्या बने बोले कि बने हो सकता उहदा मन उहनूं दोष देवे उह जिस चीज़ चों पहला आया कि आया जिस चीज़ चों सब असी आए हैं बोलो कि आए हैं असी सब आए हैं हो सकता उहदा मन उहनूं दोष देवे हो सकता पाप उहनूं फिर तो उहदा गुलाम बना सकता है पर बड़े उदार से बोलो कि या बड़े उदार से निश्चिंत मत रह जाए समझते हो
हो सकता वो उदा मन उनु दोष देवे और आखे कि नहीं मेरा इस जगह तो कम नहीं बनया, मेरा इस जगह तो कम। इस करके देखो अहीं ते जिद्दां तुसीं आउंदे ते रहे असीं, पर हुण मेरा मेरी गल नहीं बनी, फिर हुण नहीं जी, फिर असीं उत्थे ही जिथे पहलां जांदे सी हुण, हाँ जी ठीक है जी हुण, पर बड़े उदार से तो बगैर तुसीं रह गए, जिहड़ी जिन्हें इस काश अते पृथ्वी नूं जिस सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने रचिया उहदी की चाहत आ, किलियां नूं पता उहदी की चाहत आ, सब नूं पता है। अगर सारियां नूं पता आ, अगर सब नूं पता इस गल दा कि परमेश्वर की चाहत की इस दुनिया दे लई, इस पूरी पृथ्वी दे लोकां दे लई की चाहत आ, कि सब लोग बचाए जान। किस चीज तो बचाए जान पता लगाना पड़ेगा, बोलो की करना पड़ेगा, किस चीज तो बचाए जानो। अगर तुम पता हो किस चीज तो बचाए जान, तुम सानू मिलो, सानू दसो, तुम प्रार्थना करो सर्वशक्तिमान परमेश्वर दे अगे रोज रोज, क्योंकि तुहाडियां कीतियां होईयां प्रार्थनावां कदी भी व्यर्थ नहीं रहनी। बोलो, अगर मैं कल एक छोटा जिहा पॉइंट किसी नूं दस रहा सी, परमेश्वर ने जिवें कहा, मैं कहना आनंद करो, मैं फिर कहना आनंद करो और किसी भी गल की चिंता सुन विच ये शब्द बड़े नॉर्मल लगते ने, कि लगते ने, मैं कहना आनंद करो, मैं फिर कहना आनंद करो, किसी भी गल की चिंता तुहाडियां बेनतियां ते प्रार्थनावां किहदे सामने आ, बोलो किहदे सामने आ, पर करदे हो तो होणगियां। बोलो, मैं पिछे जे दस्या सी अगर डिपॉजिट ताड़ा जमा कुछ नहीं है बैंक दे अंदर, बोलो की आ, तो ले सकते हो बैंक को कुछ, इस तरह ही है उस स्वर्ग च तुहाडा डिपॉजिट जमा हुंदा आ। अगर तुहानू पता नहीं आ कि वो सब मेरिया बेनतियां प्रार्थनावां किहदे सामने आ, तो तुसी उस मन नाल उस विश्वास नाल नहीं कर पाओगे। अगर तुहानू पता आया तो तुहानू पता मेरा जमा हो रहा, की हो रहा, मेरा जमा हो रहा है, मैं जो मैं मेहनत कर रही हूँ, मैं आ रही हूँ, मैं जा रही हूँ, मैं हर संडे, मैं हर बुधवार आ रही हूँ, क्योंकि परमेश्वर दास पॉलिस ने की गया, परमेश्वर विच कीती हुई मेहनत कदा भी व्यर्थ व्यर्थ आ। अगर हिचकिया ने राजे ने अगर अपने पहले समय च मेहनत ना कीती हुंदी तो जिंदगी दे 15 साल और वधने नहीं सी। कईआं नूं नहीं पता होएगा एक ही स्टोरी आ, पर क्योंकि सब नूं तो नहीं नॉलेज अजे परमेश्वर दे ज्ञान दी, पर सुनो, मतलब परमेश्वर दे बाइबल ग्रंथ दे अंदर एक गल दर्ज आ, मैं अपने तो नहीं कह रहा, बोलो की आ, एक मेरे वर्गा व्यक्ति, मान लो राजा सी, हो साडे वर्गा सी, इंसान सी, बोलो की सी, हो राजा सी, पर साडे वर्गा एक इंसान सी, पर किदे नाल चलदा सी, और परमेश्वर नाल खरा सी, बोलो किसी परमेश्वर नाल खरा सी, और उन्हें अपनी जीवन दे समय विच लिखिया खरियाई नाल चलिया, किदे नाल, और एक दिन लिखिया वो बहुत रोगी हो गया, बोलो की हो गया, वो बहुत रोगी हो गया, बहुत बीमार हो गया। एक जशाया नबी परमेश्वर दा दास उहदे द्वारा उहदे कोल वचन पहुंचिया, तू निश्चय ही मर जावेगा। उन्हां शब्दां नूं सुणदिआं ही हिचकिया लिखिया अपना मूंह एक दीवार दे नाल इस तरह लगा के, दीवार दे नाल अपना मत्था लगा के फेस बोलदा, परमेश्वर याद कर, की कर, याद कर ओ समा जदों मैं तेरे नाल खरियाई नाल चलदा रहा सी, तेरी मैं हर आग्या, मैं तेरा हर नियम, तेरी हर इच्छा नूं मैं पूरा करदा रहा। तो कहिंदा याद कर परमेश्वर, की कहिंदा, सब ध्यान नाल सुनो इस गल नूं, याद कर, की कर, याद कर। तो सोचिया परमेश्वर ने देखिया इहदा बहुत डिपॉजिट आ, मेरे कोल बहुत जमा आ, बोलो की आ, बहुत जमा आ,
डिपोजिट आ परमेश्वर के कोल खरियाई वह सब चीज़ा जड़ियाँ वो अपने पहले समय के कि चलता रहा खरियाई नाल पर रोगी हो गया और उन्हें कहा निश्चय तू मर पर कहता याद कर परमेश्वर और उन्हें जो परमेश्वर ने देखा वो दे जीवन के समय में क्योंकि तुहाडा रिकॉर्ड किदे कोल हो रहा जमा क्योंकि सानू शरीर क्यों परमेश्वर ने कहा तुसी संसार दे नहीं हो बोलो क्या कि नहीं क्या तुसी संसार दे तो संसार वर्गे ना बनो किदे वर्गे ना बनो संसार वर्गे ना बनो तुहानू पता होना चाहिए कि मेरा कित्थे जमा हो रहा मेरा कित्थे जमा हो रहा तो हिजकिया दा जमा से तो परमेश्वर ने कहा याद कर जो तो देखिया तो परमेश्वर ने कहा ओ इदा तो बहुत सचमुच इन तो मेरे नाल बहुत खरियाई नाल मेरी हर इच्छा नू मेरे हर नियम नू मेरी हर गल नू की करदा रहा है पूरा करदा रहा उन्हें कहा हिजकिया ठीक किया तेरे जिंदगी दे 15 वरे होर अज लोग छोटी उम्र विच बोलो छोटी उम्र विच की हो रहे नहीं तकरीबन लोग मैं कहना 60 साल भी बड़ी वड्डी गल है 60 साल भी 60 साल भी लोग जी नहीं पा रहे 60 साल भी लोग जी नहीं पा रहे तो की फायदा या कोई फायदा है कोई फायदा है जिस जीवन दे लिए असी साड़ी दौड़ भज लगी आ बोलो लगी हुई ना अगर असी समय तो पहला इस दुनिया नू जो चले गए तो कोई फायदा नहीं इसलिए परमेश्वर तुहाडी हर जरूरत तुहाडी हर इच्छा तुहाडी हर लोड़ नू जो तुहाडी जरूरत आ जानदा आ प्रभु ने कहा एक जगह ते तुसी इंसान होके अपने बच्चों नू अच्छी अच्छी चीजा देना एदा नहीं और रोटी मंगे तो की दो तेनू उन्हू पत्थर दो कोई देंदा इस तरह करता इस तरह तो नहीं करता कोई भी तो प्रभु ने सिखाया कि तुसी अपने बच्चों के लिए किवें सोचते हो ते ओ ते तोड़ा की आ स्वर्गीय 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 पिता पर तुहानू पता नहीं है मेरा स्वर्गीय पिता आ बोलो की आ अगर तुहानू पता नहीं है मेरा वो स्वर्गीय पिता है जा नहीं आ तो तुहानू इन्ना अपने आप विच मान नहीं आएगा मान नहीं आएगा अपने आप से मान नहीं आएगा कि मैं किदी संतान हाँ मैं किदा बच्ची हाँ मैं किदा बच्चा है मैनू किन्नी अपने राज अपनी सच्चाई च बुलाया क्योंकि प्रभु ने कहा ना तुसी मैनू नहीं चुनिया पर मैं असी अपनी इच्छा नाल नहीं एक किदी दया किदी वड्डी कृपा दे नाल हो गया एदा नहीं है तुसी एदा नहीं है एक मैं चीज तुहानू अज सिखाना कई लोग सोचते हैं मेरे को बच्चा नहीं सी मेरे को घर नहीं सी मेरे ते कर्जा सी मैं बीमार सी ये सिर्फ एक बीमारी एक तुहाडा प्रॉब्लम एक बहाना है बोलो की है परमेश्वर दे लई एक पर वड्डी गल ए आ कि तुसी मां दे गर्भ तो चुने हुए सी की सी बोलो मां दे गर्भ तो तुसी चुने हुए सी सब तो वड्डी गल आ तुहाडा तुहाडी तुहाडी दर्द तुहाडी मुश्किल तुहाडी जो भी प्रॉब्लम है एक सिर्फ एक बहाना है बोलो की सी एक साढ़े को एक मेहता रोड तो एक बेटी सी जट फैमिली तो हाँ बच्ची ने ग्रेजुएशन की जंग लड़की जिमें उन्हें ग्रेजुएशन की अचानक उन्हों थोड़ा बीमारी जिमें छोटी बीमारी तो शुरू होंगे फिर हौली हौली साढ़े टेस्ट होने शुरू होंगे ने कभी कभी ना हल्का बुखार तो वादा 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 काम पहुँच जाता टेस्टा के उपर कि पहुँच जाता है टेस्ट तक बच्ची ठीक नहीं हो रही सी मेडिसिन चल रही सी पर कोई भी उदे जीवन चेंज नहीं आ रहा सी पूरी तरह उदे जीवन चो रोग जा नहीं सी रहा एक दिन उस बच्ची दे टेस्ट होए और टेस्ट विच उदी बेबी ट्यूब दे विच बेबी ट्यूब्स कैंसर आ गई की आ गई बोलो बेबी ट्यूब्स की आ गई उदे कैंसर फिर कैंसर दा इलाज चलिया काफी पैसा लग गया कम से कम
तीन चार लाख रुपया केंद्र लग गया। चंग लड़की आ, पूरे सिर दे वाल सारे उतर गए, कैंसर एक ऐसी बीमारी, पूरे सिर दे वाल उहदे सारे उतर गए। जंग लड़की अजे बिल्कुल जवान, कुछ भी नहीं, क्योंकि इंसान कदी कदी पैसे नाल भी जीवन, मान लो रिच फैमिली सी, अपना फार्म हाउस सी, भी 25 किले पैली सी, धन की कोई कमी नहीं सी, पिता भी अच्छी सरकारी जॉब कोई करता सी, धन की तो कोई कमी, पर कदी कदी साडा धन भी तुहाडा जीवन तुहानू नहीं दे सकता, तुहाडा धन भी तुहानू जीवन नहीं दे सकता। और एक दिन किसी ने, क्योंकि परेशान है, फैमिली परेशान है, पैसा तो है पर कुछ चेंज नहीं आ रहा, बदलाव नहीं आ रहा, इलाज तो चल रहा पर मेडिसिन कोई भी असर, और करते करते किसी ने जिवें तुहानू भी एक दूजे के द्वारा की मिली खुशखबरी मिली कि नहीं मिली, एक दूजे के द्वारा सानू की मिली, पर उस दिन सानू खुशखबरी मिली सिर्फ तुसी इन्ना जानते कि जाओ उस जगह पर चले जाओ तुहाडा जीवन सही हो जाएगा। तुसी सिर्फ अपने जीवन नू चंगा करन दे लई आए, उदार निशदा शब्द उस पाप तो मुक्ति दे बारे तुसी उहदी नॉलेज तुहानू अजे शायद कईआं नू ना होवे। असीं सिर्फ आए अपनी जरूरत लई, पर जरूरत तो बात भी बहुत कुछ है साडे जीवन दे लई। असीं सिर्फ अपनी चंगियाई दे लई, अपनी शिफा दे लई प्रभु दे कोल आए, पर उस तो बाद भी बहुत कुछ आ। इह ते इक बहाना आ, बोलो कि इक बहाना। और जदों उस लड़की तक ये खुशखबरी यीशु मसीह दे नाम दी पहुंची, उहदी जिहड़ी मदर आ उस बेटी दी मां, उन्हें किसी ने उन्हें उत्तों पिंड तो किसी ने दसिया कि तुम इस तरह मसीह दे लैके जाओ, उन्हें अपने हसबेंड अपने पति दे नाल गल की। वह सुनदिया कहना तेरा दिमाग खराब है, बोलो की है तेरा दिमाग खराब है, कहना तेरा कहना लोग सानू की आखणगे दस, कहना हूँ यो ही कहना यो ही रह गया सी बस कि उत्थे चल जाइए की, कहना की गल्लां कर दी है तू, पागल तो नहीं होगी, कहना दस लोग सानू की आखणगे। मैं एक क्योंकि अच्छी पोस्ट एक रिच फैमिली और इदा सब, और फिर उहदी बेटी दी मां ने कहा फिर दसो फिर कुड़ी नूं घर पा के मार लिए असीं, फिर वह भी सोचा भी दस की कर सकते हैं, बोलो की कर सकते, तो उन्हें कहा चलो ठीक है फिर जाओ फिर। और इस तरह ही पहली बारी मिले सत्संग च, इस तरह तुहाडे वांग आए जिवें तुसीं भी एक दिन आए, तुसी भी एक दिन सारे, एक दिन मैं भी तुहाडे वांग आके बैठिया, और वो फैमिली वो बेटी और उहदी मां इस तरह फर्स्ट वारी सत्संग च इस तरह आए। और जो पहली वारी आए उन्होंने सुनिया, बोलो कि उन्हें सुनिया भी ये तो वो सच्चे रब की गल कर रहे नहीं, कोई भी इस तरह का नहीं गल कर दे। तो चलते चलते उन्होंने सत्संग तो अलावा मिले कि है सच की है सानू भी दसो, जो तो पता लगा ये तो उसे सच्चे रब की गल करते नहीं जिहड़ा इस काश अते पृथ्वी का मालिक आ, पर असीं अपने तरीके अपने हिसाब नाल करते हैं। जो उस फैमिली नू उस बच्ची नू पता लगा कि लगा जो उन्होंने अज जो बेटी खड़ी होके गवाही देंदी आ कि धन्नवाद आ उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर का कि अगर मेरे जीवन च कैंसर की बीमारी ना आती तो मैं सच्चे रब नू जान। कि आपने जान लिया, बोलो कि आपने उस सच्चे रब नू जानिया जा अजे जानिया कि नहीं जान। उन्हें बोलिया इस तरह कि धन्नवाद है उस सच्चे परमेश्वर का, इस कैंसर की बीमारी ने मैनू कि मिलाता
सच्चे रब नाल। अज फैमिली बड़ी खुश है कि आप भी खुश हो, सारे खुश हो, तारीफ करांगे प्रभु। आमीन। असी कुछ टेस्टमनी सुनांगे प्रभु दी महिमा दे ली, जिन्होंने भी अपनी टेस्टमनी लिखाई आ, एक साइड ते आ जाओ। और कोई भी पिछले संडे कोई भी अगर किसी के जीवन च काम हो रहा, तो जरूर परमेश्वर की महिमा दे ली उन्हों, उदी महिमा दे ली जरूर बोलो, उन्हों दबाओ नहीं। सुनो सब, उन्हों दबाना नहीं उस काम नू। उस काम नू जो परमेश्वर तुहाडे जीवन च कर रहा उन्हों दबाना नहीं है। हो सकता तुहाडी टेस्टमनी तुहाडी गवाही दे नाल अज किसे और दा जीवन अज बदलन वाला है, अज किसे दी और दी जिंदगी बचन वाली है, समझ रहे हो? इसलिए अपनी टेस्टमनी कदी भी छपाना नहीं है, क्योंकि उस प्रभु दी महिमा है। बोलो की है उहदे विच? प्रभु दी की है? महिमा है। इसलिए असी हमेशा अपने कंठ तो अपने गले तो उदी महिमा करते रहांगे जब तक साडे को जीवन है, क्योंकि असी बुलाए उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर दे लई महिमा ले गए हैं। समझ रहे हो सारे? समझ रहे कि नहीं समझ रहे? गवाही देने वाला और सुनने वाले उस तो भी ज्यादा ध्यान नाल सुनो। बोलो की आ? क्योंकि गवाही भी किदा वचन है, तो परमेश्वर का वचन की आ? जिंदा। बोलो परमेश्वर का वचन जिंदा है, जिंदा। सो असी बिल्कुल शांत होवांगे, बिल्कुल चौकसी नाल इस महिमा नु सुनांगे प्रभु दी महिमा ली। तो परमेश्वर जी का धन्यवाद। गुरु यीशु मसीह दे सामर्थ्य और पवित्र नाम विच अर्दे देने लई परमेश्वर जी का बहुत सारा धन्यवाद और जय मसीह दी सब नू। तो परमेश्वर जी का धन्यवाद गुरु यीशु मसीह दे नाज। और प्रेरित जी इन्हां दा नाम कुलवंत कौर वल्ले तो आए ने, और ये दसते पए ने कि 2 महीनों तो इन्हां नू लूज मोशन की प्रॉब्लम हो गई सी, और जो भी खाते सी सही तरह डिजेस्ट नहीं सी हुंदा इन्हां नू, और उस समय इन्हां नू लूज मोशन हो जाते सी, और कहते कि रात में भी मैंने 4-5 बारी जाना पैंदा सी। और सचमुच मतलब कहते इस चीज़ में मैं परमेश्वर च बनी हाँ। और पिछले संडे प्रेरित जी इन्होंने तुहाडे नाल गल की, और तुहाडे मुख तो परमेश्वर जी ने बोलिया कि जाओ अज तो तुम ठीक जो, तो कहते उस दिन तो परमेश्वर ने मैंने बिल्कुल वधिया कर दिता वा, और मैं परमेश्वर जी का बहुत सारा धन्यवाद करती हूँ यीशु के नाम। सुनो सुनो सुनो, प्रभु दे कोल अगर अन्ना इकन्ना भी आंदा सी, हुण इह तुहाडे उपर निर्भर करदा तुसी उन्ना शब्द नूं। हो सकदा जिवें नमान कोड़ी नूं अलीशा ने कहा कि जाके 7 वारी इत्थे जरदन नदी उच्चों टुबकी मार ते तेरा कोड़ की हो जाएगा, पर तुहानूं पता उन्हूं गुस्सा आ गया सी कि मैं इन्नी दूरों आया, मैं की आया। हो सकता है तुहाडे विच भी इस तरह, अरे चौकसी करो, सुनो असीं आए कादे लई, अगर चौकसी नहीं करोगे तो शब्दां दे नाल तुहाडा जीवन बदलना है। मैं नहीं जानता हो सकता अज किन्ने लोग अज दी गवाहियां तो बाद वो अपनी प्रॉब्लम नू शेयर करनगे कि मैं सुन रहा सी बड़े विश्वास नाल गवाहियां नू, मैनू भी ये प्रॉब्लम सी और मेरी भी हुणे हुणे चले गई, मैनू ये प्रॉब्लम सी और मेरी हुणे हुणे गई। तुहानूं पता नमान कोड़ी नू गुस्सा आ गया कि आ गया कि मैं इन्नी दूरों आया, क्योंकि वो जदों अपनी चंगियाई दे लई आया सी खाली नहीं आया। सुनो सुनो सारे ध्यान नाल, सब चौकसी करो, सब नमान कोड़ी जदों आया अपनी चंगियाई दे लई वो खाली नहीं आया। अगर शास्त्र बाइबल ग्रंथ दे अंदर पढ़ो, वो बहुत सारिया चीज़ां सोना चांदी कपड़ा लैके आया किदे कोल? अलीशा दे कोल। पर रब दा दास, रब दा सेविक, क्योंकि उन जो होली स्पिरिट पवित्र आत्मा ने क्या उन्हें वो किया कि किया उन्हें उन्हें क्या जा
ਉਹਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਗਏ ਉਹਦੀ ਕੁਟੀਆਂ ਚ ਉਹਨੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਸੱਤ ਵਾਰੀ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਜਰਦਨ ਨਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਟੁਬਕੀ ਮਾਰੇ ਤੇਰਾ ਕੋੜ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਚੰਗਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਇਹਦੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂ ਔਰ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਟੁਬਕੀ ਮਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਚੰਗਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਨਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਨਾ ਚੰਗਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਕਰਨਾ ਰੱਬ ਦੇ ਇੱਕ ਦਾਸ ਦੀ ਇੱਕ ਸੇਵਕ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਪ ਦਾ ਸ਼ਰਾਪ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕੀ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਕੁਛ ਵੀ ਅਗਰ ਉਹ ਹਲਕੇ 'ਚ ਵੀ ਬੋਲਦਾ ਤਦ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਇੰਨਾ ਦੀਨ ਹੋ ਜਾਏ ਉਪਵਾਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਕਰਵਾਇਆ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਦੇਵਾਂਗਾ ਉਪਵਾਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿ ਕਿਉਂ ਉਪਵਾਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਤੋ ਕੀਤਾ ਹੋਏਗਾ ਸਭਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਮਨ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਗਰ ਮੈਂ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਬੋਲਦਾ ਜਾਂ ਜਾਓ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲਦਾ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਮਨ ਨਾਲ ਬੜੇ ਦੈਰੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਕਰੋ ਆਮੀਨ ਧੰਨਵਾਦ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਸਾਡੇ 'ਚੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਰੁਕੋ ਰੁਕੋ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪਣੇ ਅਗੂਆਂ ਦਾ ਅਨੁਕਰਨ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸ ਚਾਲ ਨੂੰ ਵੇਖੋ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਪਵਾਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਭ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਕਈ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਔਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹੱਤਵ ਦੇਵਾਂਗਾ ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਮਾਨ ਕੋੜੀ ਵਾਂਗੂ ਦੋਸ਼ ਲਾ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਜੋ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਬੋਲ ਲੈ ਸਾਡੇ ਲਈ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਰਾਪ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਭਵਨ ਆ ਔਰ ਤੇ ਕਿਹਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਸੁਣ ਲਈ ਮਿਲਦਾ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਟੋਫੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਭਾਵੇਂ ਕਹਿਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਬੋਲੇਗਾ ਇੱਕ ਜਾਓ ਅੱਜ ਲੈ ਕੇ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਇੱਕ ਟੋਫੀ ਖਾ ਲਓ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਲਾਤ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਆਮਿਨ ਕਰਕੇ ਰਿਸੀਵ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬੋਲੋ ਕੀ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਰਿਸੀਵ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਆ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕੁੜਨਾ ਆ ਕਿ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਹੈ ਨਾ ਬੈਠੀ ਮੈਂ ਸਿਸਟਰ ਇੱਕ ਸਮੇਂ ਉਹਦੀ ਸਿਰ ਦੀ ਦਰਦ ਦੀ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਹੌਲੀ ਸਪਿਰਟ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ 10 ਰੁਪਏ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਮੁਰੱਬਾ ਖਾ ਲਾਂ ਅਤੇ ਰਾਜ ਤੋਂ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਉਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕਈ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਉਸੇ ਦਿਨ ਕੀ ਹੋ ਗਈ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੀਨ ਬਣ ਕੇ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ ਛੋਟੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲੂਜ਼ ਮੋਸ਼ਨ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਬੜੀ ਨਾਮਰਾਦ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਲਕੀ ਪੇਨ ਪੇਟ 'ਚ ਦਰਦ ਆ ਬੈਕ ਪੇਨ ਆ ਸਰਵਾਈਕਲ ਦੀ ਪੇਨ ਆ ਸ਼ੋਲਡਰ ਦੀ ਪੇਨ ਆ ਸਿਰ ਦੀ ਦਰਦ ਆ ਕੁਛ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਕਦ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇਗਾ ਪਰ ਲੂਜ਼ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਗੜਬੜੇਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਸਾਰਾ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਈਆਂ ਨੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਬਹਾਨਾ ਬਣਦਾ ਲੋਕ ਬੋਲਦੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਬੋਲੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਟ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਆ ਔਰ ਬਸ ਯੋਰ ਸੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਯੋਰ ਸੇ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ ਔਰ ਹਲੇਲੂਯਾ ਔਰ ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਲਈ ਔਰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰਵੀਨ ਆ ਔਰ ਪਿੰਡ ਮੱਖਣ ਮਿੰਡੀ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਜ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਔਰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁੱਖ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਫਸੀ ਹੋਈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਖਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਉਹ ਅੱਜ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਰਿਸੀਵ ਕੀਤਾ ਔਰ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਇਹ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਯੀਸ਼ੂ ਕਰੋ ਯੋਰ
ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਅੰਜੂ ਹੈ ਰਜਿੰਦਰਾ ਨਗਰ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੱਚੀ 1.5 ਸਾਲ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਇਹਨੂੰ 2-3 ਦਿਨ ਤੋਂ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਪੋਟੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਔਰ ਇਹਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਰਦ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਇਸ ਬੱਚੀ ਦੇ ਔਰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁਆਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਤੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਔਰ ਇਹ ਬੱਚੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਇਹਨੇ ਮੈਡੀਸਨ ਵੀ ਖਾਧੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੈ ਰਿਹਾ ਔਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਨੇ ਚੰਗਿਆਂ ਕੀਤਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਦੀ ਗਵਾਹੀ ਵੀ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦਰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਰਾਤ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਰਦ ਸੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਪੇਟ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਨੇ ਉਸੇ ਸਮੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੰਗਿਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਔਰ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਵੇਂ ਕਦੀ ਕਦੀ ਪੁੱਤਰਾਤਮਾ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਇੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਬੋਲੋ ਕੀ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ ਆ ਅਗਰ ਕੁਛ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਰਹੀ ਆ ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਚੰਗਾਈ ਬੋਲਦਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰੋ ਬੋਲੋ ਪਰ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਈ ਕਈ ਲੋਕ ਮੈਡੀਸਨ ਵਾਹ ਵਾਹ ਖਾ ਪੀ ਕੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਜੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਜੀ ਅਤੇ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਉਹ ਗੱਲ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੇ ਕੋਲ ਮਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਕਿਉਂ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਸੇਵਿਕ ਲੋਕ ਕਿਉਂ ਖੜ੍ਹੇ ਕੀਤੇ ਕਿਉਂ ਖੜ੍ਹੇ ਕੀਤੇ ਆ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਇਸੇ ਲਈ ਖੜ੍ਹੇ ਕੀਤੇ ਨਾ ਤਾਂ ਚੜੀ ਜਿਸ ਗੱਲ ਦੀ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਥੱਬਾ ਸਾਰੀ ਦਵਾਈ ਖਾ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਫਿਰ ਆਓ ਸਮਝਦੇ ਆ ਯਹੋਵਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤੋ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਲਵਿੰਦਰ ਹੈ ਸੋਈਆਂ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਝਗੜਾ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਘਰੋਂ ਚਲਾ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਨੈਕਸਟ ਫਾਸਟ ਰੱਖਿਆ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁਆਰਾ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਮਿਲੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਰੱਖੋ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਔਰ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲਿਆ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਕੇ ਹਟੇ ਤਾਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਨਸ਼ਹਿਰੇ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਿਛਲੇ ਸੰਡੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੈਸਟ ਮਣੀ ਲਿਖਵਾਈ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੱਸੀ ਕਿ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਸਾਹ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਿਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਟੈਸਟ ਮਣੀ ਲਿਖਵਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਉਸੇ ਸਮੇਂ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਕਿਉਂ ਰੋ ਰਹੇ ਜੋ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੇ ਪਤੀ ਜਿਹੜੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਕਿਉਂ ਆ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਆ ਮੇਰੀ ਚਾਹਤ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਹੀ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪਤੀ ਵੀ ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਆਉਣ ਤੋਂ ਨਾ ਰੋਕਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹਤ ਕਰਕੇ ਜਾਓ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਤੀ ਵੀ ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਗਲੇ ਸੰਡੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆ ਕੇ ਟੈਸਟ ਮਣੀ ਲਿਖਾਓਗੇ ਤਾਂ ਸੱਚਮੁੱਚ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਸਵੇਰੇ ਆਏ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਸਿਸਟਰ ਜੀ ਮੈਂ ਸੱਚਮੁੱਚ ਮੇਰੇ ਪਤੀ 4-5 ਦਿਨ ਹੋ ਗਿਆ ਘਰ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਵਾਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਰਾਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੀਤੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹਾਂ ਔਰ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਜੋ ਘਰ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ 2,000 ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਤਸੰਗ 'ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਜੋ ਔਰ ਇਸ ਗੱਲ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਂ 'ਚ ਇਹ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਇਸ ਗਵਾਈ 'ਚ ਪੁਆਇੰਟ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਗਵਾਈ ਟੈਸਟ ਮਣੀ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਕੀ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੁਆਇੰਟ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਪੁਆਇੰਟ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ ਆਪਣੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਵਧਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਡਾਇਰੀ ਪੈੱਨ ਕੋਲ ਰੱਖੋ ਕੀ ਰੱਖੋ ਡਾਇਰੀ ਪੈੱਨ ਕੋਲ ਰੱਖੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਸ ਦੇ ਲਈ ਵਧਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕੁਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਖੱਟਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਰੰਤ ਉਸ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਨੋਟ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਕੀਤਾ ਬੋਲੋ ਕੀ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਵੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ 'ਚ ਬੈਠਦਾ ਹਾਂ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਡਾਇਰੀ ਪੈੱਨ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੀ
क्योंकि मैं तुरंत उन्होंने पॉइंटा उन्होंने गलों में जो मैं प्रार्थना करदा फिर मैं लिख लेना ताकि मैं याद रहन जिन्हों ये नहीं पता मैं क्या ता कह रहे ना तुहाडियां बेनतियां प्रार्थनावां उहदे सन्मुख आ तो जे तुहानू ये वाला विश्वास का पॉइंट पता आवे तो तुसीं लैके बैठो। इस करके पहला पॉइंट सी जदों इन्होंने बच्ची ने दसिया कि रोन लग पे मैं बोलिया क्यों रोए बोलिया मेरे पति दे कारण वह मैनू रोकदे आ कल नू हो सकदा तुहाडे वी फैमिली चो तुहाडे रिश्तेदारां चो तुहानू रोके कोई क्योंकि किहदा सच आ तो शैतान नहीं चाहता किसी नू भी यह जीवन मिले किसी नू भी यह जीवन मिले वह नहीं चाहता। हो सकता तुहाडे पति तुहाडी फैमिली पिछे जे साडे कोल इक परिवार हुंदा सी उहनां दा बेटा उहनां नू बोलदा सी वह दोनों जी विश्वास करदे उहनां दे जीवन च बहुत वड्डा प्रभु ने काम कीता। वह बंदा एक बहुत सारा नशाई सी भंग का नशा पीता सी और भी कई तरह के प्रभु ने उन्हें तो फ्री किया कि किया तो दोनों जिया का मन अच्छा हो गया पर उन्होंने घर चो बेटा उन्होंने रोकता सी उदा। और एक दिन नौबत इतों तक पहुँच गई उस बेटे ने कहा जे तु इतने जाना है तो मैं अपनी आद खुद खुशी कर लेनी है इको एक एक ही बेटा एक ही बेटी है होना कुछ नहीं है डरे ना बोलो होना किस तरह बोलते हैं खुदा की निजात के खड़े खड़े डरो मत चुपचाप खड़े रहो खुदा की निजात के काम देखो। उन्हें बेटे ने कहा मैं खुदकुशी कर लेनी है जे तू इत्थे गए वो डरदे बेचारे इस बड़े उदार से जितो परमेश्वर कहा निश्चिंत मत रहो निश्चिंत मत मन समझने परमेश्वर तुहानू पॉइंट दस दे तुहानू कि एवं हल्के च ना रहो मतलब तुसी सोचो चलो जी कोई गल नहीं वो बेचारे रह गए इस जीवन तो की रह गए वांझे रह गए क्योंकि वो किदी वल्लों रुकावट सी शद्रक मेशक अबदगनो दे सामने भी प्रॉब्लम सी पर वो नहीं डरे समझने इस तरह हो सकता तुहाडी फैमिली चो तुहाडे रिश्तेदारां चो तुहानू कोई रोके पर जो तुसी अड़े ते खड़े रहोगे बोलो की रहोगे अड़े ते खड़े रहोगे वत के आशीष दे वारिस बनोगे। तारीफ करांगे और से प्रेरित जी दसते पे ने कि इन्हों के बेटे को सवेरे 3 बजे तो ये पेट में दर्द होने लग पी 3-4 दिन तो इवें सवेरे जो उठता 3 बजे होंगी सी दर्द और इस बच्चे ने इन्होंने प्रार्थना की कि तू भी विश्वास कर और इस बच्चे ने विश्वास किया और इस दर्द तो परमेश्वर जी ने इन्हें फ्री कर दिता यीशु के नाम में। तारीफ करां प्रभु तो प्रेरित जी इन्हों का नाम प्रिया बीरबल तो आए ने ये दसते पे ने कि इन्हों हत्थां दी उंगलों में रेशा पै गया और बहुत ज़्यादा दर्द हो रही सी और प्रेरित जी इन्होंने तुहानू फोन कॉल की और तुसी इन्हां लई प्रार्थना की और ये दसते पे ने कि जो प्रार्थना की तो उस दिन तो पूरी तरह फ्री हो चुके ने यीशु दे नाम च। तारीफ करांगे इस गल्ल दी। प्रेर जी इन्हों का नाम मनदीप है वल्ले तो आए ने ये दसते पे ने कि इन्हों की सिस्टर जो उन्होंने पेट में इन्फेक्शन सी प्रॉब्लम सी और प्रेर जी तुहाडे मुख तो पिछले हफ्ते प्रोफेसी हुई कि जिन्हों के पेट में प्रॉब्लम है वो अपने पेट उपर हाथ रखन और यीशु के नाम च फ्री हो रहे हैं तो इन्होंने उस वेले अपनी भैन दे लई और इन्हों की सिस्टर ने भी रिसीव किया और यीशु मसीह के नाम च उस दिन फ्री हो चुके हैं। सुनो मैं पिछले संडे खास करके पेट के रोगी ते कन्ना दे रोगियों नू मैं नहीं होली स्पिरिट पवित्र आत्मा जानदा है बोलो की आ वो जानदा है साडे मन दियां गल्लां। मैं कहा सी कि बहुत सारे
कन्ना दे रोगी और पेट दे रोगी, खास करके मैं बोलिया सी इस तरह। हाँ बाकी भी प्रॉब्लम दे लई बोलिया, पर खास करके मैं बोलिया सी कि कन्ना दे रोगी ते पेट दे रोगियां लई मैं बोलिया। परमेश्वर जानदा तुहाडी हर गल नूं। इत्थे मैं पिछले संडे बोलिया सी ना, एक संदीप नाम दे कौन आ कोई बोलिया सी ना, पर वो उठिया नहीं कोई भी बोलिया, उठिया नहीं है, पर सी परमेश्वर जानता हैगा सी। ए बेटी सी देखो बोलो की सी, ए उठी नहीं है। कुछ दिन पहला इदे अग दा इस तरह किन्ना दी बच्ची है, ए अग दा इस तरह पै गया। और ये तुहानू मैं दस्या सी ना पिछे कि अख बड़ी नाजुक आ, हल्का जा ज्यादा सेक लग्या तो कुछ भी हो सकता, अख खराब भी हो सकती, अख चो भी सकती, बोलो की आ। पर परमेश्वर ने, मैं नहीं जानता हूँ उस समय परमेश्वर कुछ दसन वाले सी, क्योंकि निकल गया समा, बोलो की आ, निकल गया समा। मैं नहीं जानता उस दिन परमेश्वर नाम लैके दा पुकार रहे सी, कुछ पता नहीं है दे जीवन दे बारे की बोलन वाले सी, मैनू तो नहीं पता हूँ, पर उठे नहीं है। अगर मैं कुछ खास अगर किसी लिए भी कुछ बोले तो तुरंत अपना हाथ खड़ा करो और अपना हाथ हलाओ कि मैं बोलो कि या मैं मसूद हूँ। सो खास करके मैं गया सी कन्ना दे रोगी और पेट दे रोगी, और तुसी मैं हुणे दस रहा ना किस तरह तुसी रिसीव करना अपने जीवन दे लिए उस गल। तो प्रभु ने की करता पैन, छोटी गल नहीं है, तारीफ करांगे प्रभु ले योर से। तो प्रेरित जिन्हें दा नाम सुखविंदर कौर है, सोइया दे रहण वाले ने, और इन्होंने दसिया कि इन्हों के बेटे को एक महीने तो खारश की प्रॉब्लम सी, और नाल ही एक महीने तो इन्हों के बेटे का कन्न भी वग रहा सी। तो कहते कि मैं अवे कभी भी परवाह नहीं की, मतलब अनदेखा कर छड़िया सी। तो पिछले संडे कहते हीलिंग्स हो रही, तो इन्होंने अपने बेटे लिए रिसीव कीतियाँ, तो इन्हों का बेटा हूँ बिल्कुल दोवे प्रॉब्लम तो परमेश्वर जी ने फ्री कर दिता यीशु के नाम च। तो प्रेरित जी इन्हों का नाम गुरमीत है, वरियाम तो आए ने, ये दसते पे ने कि बाइक पर जा रहे थे और नोवा गड्डी पिछों आई और उन्होंने इन्हों की बाइक नू साइड मार दी, और ये दस रहे कि मैं उस वेले डेपी और मेरा पति भी डेपिया, और ये दसते पे ने कि जो मैं डिग्गी तो मेरा गोडा उतर गया, लेकिन गोडा उतरन तो बाद यहोवा परमेश्वर से विश्वास किया और जो हालात से उत्ते मन नहीं लाया लेकिन परमेश्वर से मन लगाया, और इन्होंने उस वेले गोडे से हथ रख के प्रार्थना की कि परमेश्वर यीशु के नाम से मैं हमने चंगी हो चुकी हाँ। तो जो इन्होंने विश्वास करके प्रार्थना करके अपने गोडे नु चेक किया, तो जो गोडा उतरिया उस वेले फिर उस अपनी जगह से चला गया यीशु के नाम। सुनो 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 कि इदा हुंदा आ संसार विच, इदा बोलो हुंदा आ, पर किदे रज किदी सच्चाई च हुंदा, बोलो हुंदा कि नहीं हुंदा। मैं तुम सच्ची कह रहा हाँ परमेश्वर ना सर्वशक्तिमान है, परमेश्वर तुहाडे उपरों कोई चीज भी निकल जाए अगर तुसी उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर ते भरोसा करदे आ फिर तुसी उठ के खड़े हो जाओगे, वो सामर्थी है, बोलो किया वो सामर्थी। ਨਾ ਮਜੀਦ ਤੇ ਧੌਲ ਕਲਾ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਅਰੇ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੋਤਾ ਜੋ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ ਸੀ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗਿਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵਾ, ਤੇ ਜੋ ਸੋਮਵਾਰ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਮਿਲਣੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਤੇ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹਜੇ ਇਹਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਵਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਕਸੀਜਨ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀ ਪਏਗੀ, ਜੋ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਜਾਊਗੀ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਿਓ। ਪਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ, ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਮੈਂ ਆਕਸੀਜਨ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀ,
तो मतलब अभी घर नहीं लैके जानी ऑक्सीजन भी मतलब छुट्टी मिलनी चाहिए आ। तो उस बाद प्रेरित जी ने तुम कॉल की और थोड़े मुख तो परमेश्वर जी ने बोलिया कि कल डॉक्टर अपने आप ही छुट्टी दे देंगे, तुम कुछ भी कहने की जरूरत नहीं आ। तो कहते उस तरह ही होया, मतलब डॉक्टर ने आप ही मतलब कहता कि तुम सब छुट्टी आ। और कहते कि हम मेरा बच्चा जो कि बेटी का बिल्कुल सही है और अं अपने घर आ गए हाँ। और इस गवाही लिए परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। सुनो सुनो सुनो, बहुत सारिया नू तुहानू समझ नहीं आई क्योंकि हर एक नू समझना बहुत तुहानू समझ नहीं लगी। मैं देख रहा आत्मा च कई नू समझ नहीं लगी इस गल दी। इन्हां दा किसी एक दोता बोलो किसी नदी बेटी दे घर परमेश्वर ने बेटे दी आशीष दित्ती। वो जो पैदा होया अंधकार दी पाप दी शक्ति ने उन्हें अपनी गिरफ्त च ले लिया जिदे कारण वो काफ़ी दिन एक वेंटीलेटर दे विच उत्थे रखिया उन्होंने हॉस्पिटल वालिया ने। और उन्हें मेन प्रॉब्लम की सी उन्हें ऑक्सीजन, बोलो की सी ऑक्सीजन नहीं सी मिलती और उन्हें हॉस्पिटल के अंदर बहुत दिन तक ऑक्सीजन लगी रही कि नहीं लगी काफ़ी दिन तक समझदी हाँ। असं पहला भी सच सच्चाई दसी एक समय वेंटीलेटर तो बाहर आ गया पर पूरी तरह मन नहीं दे पा रहे, बेटी विश्वास कर दी, फैमिली विश्वास नहीं सी कर दे। पर फिर तो दोबारा वेंटीलेटर चले गया दोबारा, पर फिर तो परमेश्वर ने उन्हें बाहर कढ़ता। हूँ आखिरकार अच लगभग एक महीना हॉस्पिटल च रहे, हूँ डॉक्टर कह रहे हैं कि अजे भी इन ऑक्सीजन की की आ घाट आ। तुसी इदां करो इत्थे असी ज़्यादा देर नहीं रख सकते, तुसी अरेंजमेंट करो जिहड़ा ऑक्सीजन का सिलेंडर हुंदा छोटा सिलेंडर तुसी अपने घर विच उहदा अरेंजमेंट करके उन्हूं घर विच ऑक्सीजन ला के रखो कुछ दिन जिन्ने दिन तक इहदी उह वीकनेस ऑक्सीजन की पूरी नहीं हुंदी। हुण उत्थे तो कर सकदे आ, असी कोई डॉक्टर नहीं आ समझदे आ। असी तो वैसे ही एक ऑक्सीजन एक नाली लगानी बच्चे छोटा वह भी न्यू बर्थ समझदे आ, न्यू बर्थ का बच्चा नवा जमा बच्चा समझदे आ। उहदे लगाना अगर कुछ लत गई तो कोई प्रॉब्लम हो गई, हो सकदा वह कुछ हाथ पैर मार दे जां कुछ भी हो जाए जां साढ़े कोल ऑक्सीजन छड़ना जां कुछ करना भुल जाइए तो डरांगे असीं की करांगे। जिवें इंजैक्शन लगाना टीका लगाना किसी दे बड़ी नॉर्मल जी गल हुंदी आ, पर मैं तुहानू तुहाडे हथ विच जो सिरिंज दे दवां तुसीं लगा सकदे हो किसी नूं टीका क्योंकि तुहानू पता गलत जगह लग गया तो कुछ भी हो सकता है, पर जिन्हों समझ आ वो आसानी नाल कर दिंदा समझदे आ। तो ये डरदे सी की करदे सी, ये डरे सी कि एक तो सिलेंडर छोटा का अरेंजमेंट करना, पर सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने बोलने तो एक शुक्र रखो धन्यवाद कर दी। मैं पिता परमेश्वर दा महान पिता परमेश्वर जी दा धन्यवाद करती हूँ। मैं रणजीत साहब जी का जिन्होंने साढ़े चंग्याई दी साडे बच्चे नू। ते मैं पिछले संडे मैं हीलिंग हो रही सी ते मैं यो रिसीव मैं यो मन विच करती रही परमात्मा सानू छुट्टी दे दे, परमात्मा सानू आज़ाद कर दे। ते इस मन नाल मैं आई सी सर जी दे कहन दे मुताबक कि जो आया वा अपने मन बना के ते वो जरूर अज चंग्याई लैके जाएगा। तो मैं इसे मन नाल आई सी ते ओही मन मैनू परमात्मा ने दिता ते मैं सोमवार हॉस्पिटल गई। तो इस तरह ही मैं सर जी नूं फोन किया, उन्होंने मेरे रिश्तेदार से जो वो नहीं सी मानते ते पर मैं सर जी नूं फोन किया, मेरे मन च सी मैं सर जी के चरणों के विच जाके उन्होंने उन्होंने घर लै जावां बच्चे नूं ते बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मेरे मन च इहो सी साडा बच्चा बिल्कुल ठीक है, इहनूं ऑक्सीजन की कोई लोड़ नहीं हैगी। तो पर उन्होंने विश्वास नहीं सी ना तो मेरे रिश्तेदारां नूं, तो उन्होंने ये पता नहीं ऑक्सीजन लथ जाएगी तो की हो जाना वा। तो पर मैनू पूरा विश्वास सी अपने रब ते, ते मैं अपना सर जी नूं इस तरह ही फोन करती रही ते सर जी ने सानूं भी इस तरह चंग्याई दित्ती। तो फिर मैं नाल दे बैड वाले सी मैं सारी रात उत्थे रही, मैं रात बच्चे नूं चुक के प्रार्थना करती रही, प्रार्थना विच बनी रही। तो मैं क्या परमात्मा तू सवेरे
सानू छुट्टी दे चुका है। मैं संडे नू भी यही कहा, मैं अगले अगले मंडे नू नहीं, मैं ऐसे मंडे नू परमात्मा तुसी मैंने छुट्टी दे चुके जे, क्योंकि उन्होंने मेरे जो रिश्तेदार सी ना उन्होंने वो पंडित कोल गए सी, किसे कोल पंडित ने दसिया कि तुहानू अगले मंडे छुट्टी मिलनी है, अगले मंडे अगले सोमवार छुट्टी मिलनी है। तो मैं अपने परमात्मा नाल बनी रही, मैं क्या नहीं मैनू ऐसे सोमवार परमात्मा छुट्टी दे चुका आ, तो मैं इस तरह बनी रही। मैं भी सोमवार ही जाके तो मैं हॉस्पिटल च प्रार्थना करती रही, तो मैं परमात्मा ने मैनू मेरे बच्चे नू आजाद किया, मेरे दोते नू ते नाल दे बैड वाले सीगे, नाल दे बैड विच मतलब नाल नाल बैड सी ना, तो उन्हां दा बच्चा भी बीमार सी, वह कहिंदे तुसी मेरे बच्चे ते भी प्रार्थना करो, तो मैं उन्होंने बच्चे ते भी प्रार्थना की। मैं क्या कोई नहीं तुहाडे बच्चे नू भी परमात्मा छुट्टी दे चुका, तो साडे नू भी दे चुका वा। तो इस तरह उन्होंने भी हड़ताल हो गई, अगले दिन मंगलवार हड़ताल हो गई, सारे हॉस्पिटल दे विच सारे जो भी वाटां सी ना थल्ले उत्ते सब खाली हो गई, सब नू छुट्टी मिल गई। मैं इहो परमात्मा दे अगे प्रार्थना करती रही रात भी, परमात्मा तू जिन्हें भी इस हॉस्पिटल विच बच्चे ने उन्होंने आजाद कर चुका है दुख बीमारियों तो, निक्के निक्के बच्चे ने, तो अजे तू इन्हां दे विच की हैगा जान किन्नी गया, तो तू परमात्मा साढ़े बच्चे नू भी तू अपने साह दे चुका, मशीन राही साह नहीं दे चुका, तू अपने साह सारे इंसानों में फूकदा है, तू इस बच्चे दे विच भी अपने साह फूक चुका है। तो परमात्मा ने सानू आजाद किया, मैं बहुत सारा धन्यवाद करती हाँ। तो वो जड़े लागे बैड वाले सी ना, उन्होंने जो छुट्टी मिली तो बड़े खुश होए, कहिंदे तुसी साढ़े बच्चे ते प्रार्थना की, एलो 100 रुपया तो है कि तुसी दान में पा दो, मैनू नहीं सी समझ लग रही। तो मैं परमात्मा नू मैं इहो कहा, परमात्मा तू डिग्गिया होया नू उच्चा करदा है, तू बहुत मैनू उच्चा किया परमात्मा, तो मैं हुण पैसे नहीं सी लै रही, तो मैं क्या मैं की करने पैसे, नहीं मैं नहीं लैने, तो कहिंदे नहीं नहीं तुसी, फिर वह मेरी कुड़मनी सी उहने उहनू विश्वास बन गया कि छुट्टी मिल गई है, वह कहिंदी तुसी दान च पा दिओ, फिर मैं फड़ ले पैसे, ते मैनू परमात्मा ने अगर सचमुच कहिंदे परमात्मा सुनो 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 तुहाडे जीवन तो भी परमेश्वर इस तरह कराउन लगे आ कराउन जा रहे आ। और एक चीज सुन लो, अगर उत्थे 500,000 मिल जावे ते फिर की ना कर लियो बड़ा वधिया काम जी, होर ते भी मैं होरां ते भी की करनी है, मैं प्रार्थना करनी, शैतान फसा सकदा किसी भी पॉइंट, हां जी बोलो की कर सकदा, तुहानू फसा सकदा है, समझदे आ ठीक है, तुसी प्रभु दी लई महिमा लई बुलाए गए आ, पर उहदे उपर अधिकार तुहानू परमेश्वर ने अजे नहीं दिता, क्योंकि वह भी एक शराफ है अपने उपर, पर सही चीज करोगे परमेश्वर नाल वफादारी ना तो बहुत उच्चा चुकेगा। आमीन, तारीफ करांगे योर से, मैं परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ, बहुत सारा सारी वाट ही वेली हो गई, मैं एक एक दो बच्चे वास्ते नहीं, मैं सारे हॉस्पिटल वास्ते भी सारे बच्चों नू आजाद कर चुका है परमेश्वर जी, तू सारिया वाटा वेली हो गई, तो असं बड़े खुश होए, मैं अपने पिता परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ। तो प्रेरित जी इन्हों नाम कश्मीर कौर और पकना कला तो आए हैं, ये दसते पे ने कि इन्हों का पेट बहुत ज़्यादा फुल जाता सीगा, और ये डॉक्टर के कोल गए और डॉक्टर ने इन्हों बोलिया कि अपना अल्ट्रासाउंड कराओ, और इन्हें अल्ट्रासाउंड कराया तो उस इन्हों एक जिगर वादा सीगा और इन्हों ज्यूटरस में रसौलियाँ सगिया, और उस तो बाद उन्होंने मेडिसन दे दी 1300 रुपए की और लेकर आ गए, और उस तो नैक्सट अगले दिन ही इतने पवित्र संगती सी और पवित्र संगती दे विच आए, और प्रेर जी तुहाडे मुख तो हीलिंग हुई है कि जिन्हां दे पेट विच प्रॉब्लम आ वो यीशु दे नाम च फ्री हो रहे हैं, तो इन्होंने उस वेले अपने पेट ते हथ रख्या और यीशु मसीह दे नाम च और सौलियां और जिगर की प्रॉब्लम तो बिल्कुल फ्री हो चुके ने उस दिन तो यीशु दे नाम। सुनो सुनो सुनो, दिखाओ रिपोर्ट्स है, दिखाओ रिपोर्ट्स, कैमरा
बोलो परमेश्वर सर्व शक्तिमान है कि नहीं? मैं की क्या सी? मैं तो बोलिया कि नहीं बोलिया? मैं कह रहा थोड़े उपर निर्भर करता जो परमेश्वर बोलता है, समझ नहीं है? जूटरस समझ ना, बच्चे का नहीं, विच की सी? रसौलिया सी और जूरीकैस्ट जिगर, जिगर और जिगर और जूटरस बच्चेदानी च रसौली सी। हुण आई और घर जाके मैनू दवाई की भी जरूरत नहीं पई, मैं 1300-800 की अल्ट्रासाउंड करा के लिया, 1300 की दवाई लिया, 2100 रुपया मैं मिनटों मिनट एक दिन से खर्चा। तो जो मैं अगले दिन इतने आ गई तो इतने इस जगह पर आके मैं बिल्कुल सही हो गई, तो मैं विचों 900 रुपये दवाई वापस करके आई हाँ, नहीं तो डॉक्टर वापस भी नहीं करते दवाई। ये भी परमेश्वर की कृपा है कि यह दवाई वापस की, मैं 900 रुपया हूँ, यह परमेश्वर का वा। क्या आप भी ऐसा करना चाहते हो? बोलो बोलो कि सब लोग इस तरह करना चाहते हैं, क्योंकि शैतान तुहाडी आशीष तुहाडी बरकत नु चुराना चाहता है। अगर तुसीं प्रभु दे लिए अपने मन नु खोलोगे कि मैं ओते नहीं प्रभु, मैं तेनू देवांगी, तू सर्वशक्तिमान मेरा परमेश्वर आ। हथ खरिया ले, बोलो हथ खरिया ले अपना सचमुच जो खरे ने। ऐदा नहीं कि मैं चंगी होगी, कई फिर भी मन कितने होएगा। सारे ध्यान न सुनो, समझ रहे इशारा मेरा के काट के विखा के? कदी कदी इंसान चंगा हो जान तो भी शायद वह मन कितने हो। धन्यवाद आ परमेश्वर का आत्मा तन छूए, तन ऐसा मन देवे, क्योंकि मेरा वेस्ट हो रहा है। बोलो की हो रहा? क्योंकि परमेश्वर तन एक तो ज्यादा आशीष देवेगा, तुरंत तुरंत तानू उस तो शिफा भी देवेगा, चंगाई भी देवेगा, बरकत भी देवेगा। मेरी भी टेस्टमनी सुनी कि नहीं सुनी? मैं मेरा भी प्रैक्टिकल लिया, समझ नहीं है? क्योंकि अगर थोड़े जीवन च एवं प्रैक्टिकल नहीं है, खाली सुनने वाले हो, सुनो सुनो सारे, खाली की हो? सुन वाले, करन वाले नहीं हो। तो लिखिया अपने आप नु धोखा की दे रहे हो, धोखा दे रहे हो। खाली सुन वाले हो, करन वाले नहीं हो, करन वाले बनो। बोलो की बनो? करन वाले। नेस्ट नेस्ट बोल नेस्ट। तो ब्रदर जी ना, ना ब्रदर का नाम वरिंदर या और ये वल्ले तो आए ने और यहोवा परमेश्वर की महिमा करते हैं भजना के राही और परमेश्वर की सेवका ही कर रहे हैं। और ये दस रहे थे कि एक महीने तो इन्हों के गले में प्रॉब्लम सी, लेकिन यहोवा परमेश्वर से इन्हों विश्वास सी और फिर भी गा रहे थे यहोवा परमेश्वर के लिए। और प्रेर जी तुहाडे मुख तो जो पिछले हफ्ते प्रोफेसी हुई कि जिन्हों के गले में प्रॉब्लम आ और यीशु के नाम से फ्री हो रहे हैं, तो उन इन्होंने उस दिन ही रिसीव किया और यीशु के नाम से उस दिन तो पूरी तरह फ्री हो चुके हैं। तारीफ करांगे प्रभु लिए। Your soul. तुहानू पता टेस्टमनी गवाही, बोलो टेस्टमनी मतलब गवाही तुहाडे जीवन नू चेंज कर दी है, बदल दी। की कर दी है? बदल दी। देन वाला गवाही और लैन वाला दोनों दा मन किवें होना चाहिए, समझदे आ? जिवें चंगियाई देन वाले दा विश्वास और लैन वाले दोनों दा विश्वास इक्वल चाहिए, बराबर चाहिए। ऐदा नहीं आ देन वाले दा विश्वास घट आ ते लैन वाले दा तां वी कम। अगर देने वाले दे अंदर परिपूर्ण विश्वास है, लेने वाले का विश्वास नहीं है तो भी होएगा। सानू दोनों नू की होना पैना? बोलो की होना पैना है? तानू पता प्रभु
ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹਾਂ ਇਸ ਵਰਸ਼ਿਪ ਸੌਂਗ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ। ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸਰੀਰਕ ਲੈਵਲ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ। ਕਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ? ਸਰੀਰਕ। ਬੋਲੋ ਕਿਹੜਾ? ਸੁਣੋ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ। ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ, ਪਰ ਪ੍ਰਭੂ ਸਰੀਰਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਆਤਮਾ 'ਚ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਖੂਨ 'ਚ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਪਰ ਸਾਡੇ ਖੂਨ 'ਚ ਕੀ ਆ? ਪਾਪ ਆ। ਪਾਪ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਉਹ ਡਾਊਨ ਆ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਆਤਮਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ। ਮੈਂ ਬੇਟੇ ਇੱਧਰ ਆਓ, ਜਲਦੀ ਆਓ, ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਪੂਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਮਾਈਕ ਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ, ਪਕੜੋ ਪਕੜੋ ਮਾਈਕ ਨਾ, ਮਾਈਕ ਰੱਖੋ, ਮੇਰੇ ਮਾਈਕ ਰੱਖੋ। ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਮਾਈਕ, ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਤੇ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਔਰ ਇਹ ਸਾਡਾ ਆਤਮਿਕ ਆ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਇਹ ਡਾਊਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਮੱਸਿਆ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਆਤਮਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮਿਲਿਆ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਵੱਲੋਂ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ ਆ, ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਉਹ ਡਾਊਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਡਿੱਗਦਾ। ਪਰ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ? ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਸਾਡੀ ਸਮੱਸਿਆ, ਸਾਡਾ ਹਾਲਾਤ ਵੇਖ ਕੇ ਨੀਚੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਪਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਇੱਦਾਂ। ਪਰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਵਚਨ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਗਵਾਹੀ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰੀਰ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਸੁਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਕੀ ਆਉਂਦਾ? ਥੱਲਿਓ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਣੀ 'ਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਰੋਮ ਦੀ ਪੱਤਰੀ ਉਹਦੀ 10:17 'ਚ ਕਿ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ? ਸੁਣ ਨਾਲ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਤੋਂ ਆਤਮਿਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ 'ਤੇ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ, ਪਰ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੁਹਾਡਾ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਉੱਪਰ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਦੋਨੋਂ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਔਰ ਆਤਮਾ ਦਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਦੋਨੋਂ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਾ ਲੈਵਲ ਦੋਨੋਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਟੱਚ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਤੁਰੰਤ ਤੁਹਾਡੀ ਗਵਾਹੀ ਬਣਦੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਆਤਮਿਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ 'ਤੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਰਹੇਗਾ, ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ? ਅਪ ਡਾਊਨ, ਉੱਪਰ ਨੀਚੇ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਆਤਮਾ ਦੀ ਉੱਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕੀ ਰੱਖਣਾ? ਕਿਉਂ ਹੈ ਨਾ, ਰੋਮ ਦੀ ਪੱਤਰੀ 13 ਅਧਿਆਏ ਵਿੱਚ ਆ, 12 ਅਧਿਆਏ 'ਚ, ਸੋਰੀ 12 'ਚ, ਕਿ ਆਤਮਿਕ ਉਨਮਾਦ ਮੇ ਭਰੇ ਰਹੋ। ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ? ਆਤਮਿਕ ਉਨਮਾਦ ਵਿੱਚ ਭਰੇ ਰਹੋ। ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਭਰੇ ਰਹੋਗੇ ਫਿਰ ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋਗੇ ਉਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰੀਰਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਔਰ ਆਤਮਿਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਾ ਦੋਨੋਂ ਦਾ ਲੈਵਲ ਕੀ ਸੀ? ਸਮਝਦੇ ਆ ਨਾ? ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੂੰ ਦਾ ਲੈਵਲ ਉੱਪਰ ਰੱਖਣਾ, ਆਤਮਾ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਰੱਖਣਾ, ਠੀਕ ਆ? ਸਮਝ ਗਏ ਪੁਆਇੰਟ ਸਾਰੇ? ਸਮਝ ਗਏ? ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ। ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦਾ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਮਸੀਹ ਗੁਰੂ ਯਿਸੂ ਜੀ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਭਜਨ ਦੇ ਲਈ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਤੂੰ ਚੜਿਆ ਸਲੀਬ ਤੇ, ਕਰਕੇ ਉਸ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਾਵਾਂਗੇ। ਮਰਿਆ ਸਲੀਬ ਤੇ।
भी करें। जो लोग पहले वाला बीमार है वो अपनी जगह पे खड़े होके, जो लोग बीमार है वो अपनी जगह पे खड़े होके स्तुति करें। जो लोग खड़े हैं, जो बीमार है वो अपनी जगह पे खड़े होके स्तुति करें। जो बीमार है उनके लिए शब्द है। उस बात के लिए धन्यवाद करें जो आपके लिए मरा है सलीब पे, उसने दुख उठाया आपके लिए। ये तो सब है।
सब अपने हाथों को हिलाएंगे सर्वशक्तिमान के प्रेजेंस में। चढ़िया सलीब ते याद करेंगे उस दिन को, उस दिन को याद करेंगे, उस लम्हा को याद करेंगे जब परमेश्वर ने अपना पुत्र हमारे लिए, हम सबके लिए, कोई धर्म जात नहीं, कोई भी धर्म नहीं, कोई जाति नहीं, हम सबके लिए परमेश्वर ने अपने पुत्र को बलिदान किया। चढ़िया सलीब ते मेरे लई तू मरिया सलीब ते तेरे अगापे प्रेम दियाने तेरे अगापे प्रेम दियाने सब निशानियां, ये सब निशानियां सर्वशक्तिमान के प्रेम की, कि उसने अपना एक लौता पुत्र दिया, ये निशानियां है उसके प्रेम की। माया सो सब ये निशानियां यीशु तेरियां मेहरबानियां यहोवा तेरियां मेरे नहीं तू। अपनी सोच को परमेश्वर के साथ लगाओ, अपने मन को उसके साथ लगाओ। मेरे नहीं तू चढ़िया सलीब ते मेरे नहीं तू परमेश्वर, तू मेरे लिए मरा है खुदावन, तूने मेरे लिए जान दी है, मेरे पापों के लिए, मेरे अपराधों के लिए, मेरी फाइनेंशियल प्रॉब्लम के लिए परमेश्वर तूने मेरे लिए जान दी है। मेरे नहीं तू चढ़िया सलीब ते मेरे नहीं तू मरिया सलीब ते सब परमेश्वर के लिए। और जितने भी लोग खड़े हैं, क्या आपको विश्वास है कि आज हम सेम नहीं जाएंगे, फ्रीज होकर जाएंगे? अपने विश्वास को बढ़ाओ। एक संकट के लिए मेरे साथ परमेश्वर की प्रेजेंस के में होते हुए उसका हम धन्यवाद करेंगे। हम गैर भाषा में जो लोग बातें करते हैं वो मेरे साथ मिलकर गैर भाषा में परमेश्वर से बात करेंगे कुछ मिनटों के लिए। और जिनको अभी गैर भाषा, अन्य भाषा के बारे नॉलेज नहीं है, पता नहीं है, वो हमें मिल सकते हैं और जान सकते हैं वो सामर्थ का आत्मा के लिए। लिहोरी साखा बाबा बाबा दिनिया सीरियो लोरो सखरिया लाली शकारा बाबा बाबा लियोसा इनिया केस की मोरिया लिहिसा ती मोरी सबा बाबा लिबोरिया सेरिया दारा बाबा बाबा
ये मैं सिकनिया नाना निया सिकनिया राला लूरी सके रे बेबे के बेबे अस्तिया राली अजरियों सुनो दरो लबे तिहो सी का बाबा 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 ये मैं के बेबे ले बाबा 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 रे बे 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 सादी हरे ये सिकी दिरी अन्ना ने निये शिकली और रोडी से तिहो री सा बाबा बाबा लियो री सा बाबा बाबा परमेश्वर का आत्मा आपको बोल रहा आज अब से हम नहीं जाओगे अब से हम नहीं जाओगे लियो सो बाबा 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 रियो सी बी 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 निया ना निया सेकरी अल्लाह ये सूर्य आ रहा निया आपकी हर तकली आपका हर आज की हाँ आपकी हर प्रॉब्लम आपके जीवन से जाएगी। आप अपने मन को चेंज करो। कुछ लोग क्रोध करते हैं, परमेश्वर ने बोला कुछ क्रोध करते हैं उनको अपने बोलो मन को फिराएं। निया सीरी आरो दरी आरे जी साबा बाबा लियो री साबा बाबा बाबा। आप अपने जीवन से गुड़ना गुड़ना को बंद करें, गुड़ना को बंद करें। जो गुड़ते हैं लोग रिसोरी आला ही सिक्रिया ना दिरिया से बे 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 ईशन नियाली साबा बाबा बाबा दिसा बाबा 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 बरिया सिनिया ना निनिया सिकी लाली शोरिया धिबोरी सिबिना निनिया। इन संसार की वस्तुओं से अपने मन को हटाएं। परमेश्वर का आत्मा बोला संसार की वस्तुओं से अपने मन को हटाएं और मेरे साथ अपना जीवन बिताने का एक निर्णय ले, एक फैसला ले। मैं आपका सर्वशक्तिमान परमेश्वर रियोलिसा निसा बाबा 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 रिहो रिसा बाबा बाबा बाबा। संसार की चिंता को छोड़ें और मेरे ऊपर विश्वास करके आप चले लियो सूर्या बाबा बाबा लिया सीरिया रख ली सिकनिया ना ना नी सो रिहो रिसा का बाबा बाबा बाबा। आपका आज आपका मैं बोस आज मैं आपका बोस लूंगा। जो आपके ऊपर भारी बोझ है आज मुझे दे दो आप लियो सूर्या रारा रिया सिनिया ना ना निया सिकोरिया लाई सूर्या बा निया सी हु या बा इंगा लिकुनी दिरियो सो ब्रिया बा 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 निया से बे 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 दिया से बे बे। अपनी अपनी घर की चिंता छोड़ो, अपने बच्चों की चिंता को छोड़ो, अपने घराने की चिंता को छोड़ दो। मेरे ऊपर अपना बोझ दे दो आज। मैं आपको फ्री कर आज भेजूंगा रियो सूर्या बाबा बाबा। सब बोलो थैंक यू जीजस, थैंक यू जीजस। आप महान हो, आप सर्वशक्तिमान हो। मेरी मुश्किल मेरी बीमारी आपके लिए बड़ी नहीं है। मैं विश्वास करती हूँ, विश्वास करता हूँ कि आज परमेश्वर तेरा हॉली तेरा स्पिरिट मुझे छुए, मेरी हर उस पाप की गंदगी को, उस सारी मादकी को, उस दुष्ट की बीमारी को आज वो ले मेरे परमेश्वर। आज मैं विश्वास करती हूँ आपके साथ जीने का मैं फैसला लेती हूँ, लेता हूँ, क्योंकि आप महान हो। आज से मैं आपकी हर इच्छा आपकी हर आज्ञा को पूरा करूँ। मैं समय से आपकी हजूरी में आपकी महिमा के लिए जहाँ पे होंगे होंगा और मेरा मन ऐसा आप कर चुके हो यीशु के नाम से आमीन। तो बैठ जाएंगे। आज परमेश्वर सब विश्वास से बैठो। आज आप ही लो चंगे हो। आपकी जो थोड़ी दुर्बलता थोड़ी आपके जीवन में दुर्बलता है वहां परमेश्वर आपको फ्री कर भेजेंगे। अगर आपका विश्वास बढ़ा है आपका आमीन बढ़ा है। मैंने बोला आपका विश्वास बढ़ा अगर आपका आमीन आपका आमीन बढ़ा है नहीं। मैंने बोला अगर आपका विश्वास बढ़ा है तो आपका आमीन भी बढ़ा होना चाहिए। तो धन्यवाद है परमेश्वर दा यीशु मसीह दे सामर्थी जिंदा और पवित्र नाम च कि उन्हें सानू अपने राज अपनी सच्चाई च बुलाया। ये साड़ी कोई योग्यता नहीं है क्योंकि कोई भी इंसान कर्म नाल उदे सन्मुख धर्मी नहीं ठहर सकता।
सब तो पहला सानू अपने आप में जानना पेगा कि असी पापी हाँ कि धर्मी हाँ, बोलो की हाँ, क्योंकि सानू पाप तो किन्ने माफी दी सी असी, बोलो की सी, पर अज भी माफ़ी तो मिली आ। अगर पाप दिया चीज़ा अज भी अगर तुहाडे विच चल दिया रहन गिया तो पाप तुहाडे जीवन च कम करदा रहेगा। चाहे तुहानू परमेश्वर ने अपने पवित्र वचन विच, पवित्र बाइबल ग्रंथ विच लिख के दिता कि नाउ दिस टाइम, इस समय जो मसीह विच ने, कि आप सब मसीह विच हो, जो ने जो सब हाथ लाओ अगर मसीह विच हो तो उन्होंने लिए परमेश्वर अपना वचन तुहानू देंदे ने। रोम दी पत्री उहदा 8:1 च लिखिया, अब जो मसीह में है उन पर दंड की आज्ञा, समझते हो, दंड की आज्ञा सजा दा हुक्म नहीं है उस पाप दा। वो पाप की है, सब तो पहला सानू नॉलेज होनी चाहिए आ। वो पाप वो आ जो शुरू विच पहले इंसान ने और पहली औरत ने इस धरती उपर, जिन्हों परमेश्वर ने पहले मनुख नू कित्थों बनाया, मिट्टी तो। पहला मनुख कादा बनया, इस धरती उपर जो कोई भी इंसान नहीं सी, शुरू विच शुरुआत दी गल आ। पहले मनुख नू कित्थों बनाया, मिट्टी तो, और उस मिट्टी दे जीवन च जीवन दा साह पाया, और पहला इंसान आदम जीवित प्राणी। उस तो बाद उदी एक पसली काढ के लिखिया, परमेश्वर ने एक औरत नू बनाया। दोनों वो किसी इंसान तो पैदा, ध्यान नाल पॉइंट नोट करो, वो दोनों किसी इंसान तो पैदा। असी सारे कितों पैदा हुए हैं, अपनी माता पिता दी इच्छा तो असी पैदा हुए हैं। मतलब माता पिता दी इच्छा तो पैदा होना मतलब पाप तो पैदा हुए हैं। कितों पैदा हुए हैं, पर साढ़े प्रभु येशु कितों पैदा हुए हैं, तुहानू पता होना चाहिए, नॉलेज चाहिए, तुहानू ज्ञान चाहिए। साढ़े प्रभु जी कितों पैदा हुए, इंसान दी इच्छा तो पैदा नहीं हुए। वो उन्हां दा जन्म एक शब्द दे राही, एक शब्द सी, पवित्र आत्मा दा शब्द सी, जो जिब्राइल स्वर्गदूत ने मरियम नू बोलिया, और वह शब्द लिखिया दे तारी होया और इस दुनिया च आया। पर लिखिया उहदे अपनिया ने उन्हू पछाणिया, पर जिन्हिया ने लिखिया उन्हू पछाणिया और उन्हू कबूल किया, स्वीकार किया। की किया पता नहीं, आप स्वीकार किदा किया मैं नहीं जानता। स्वीकार करन दा मतबल की आ, जिवें इस दुनिया में अगर किसी ने कोई काम सीखना आ तो उन्हू बोलीदा उस्ताद धारना, की धारना, उस्ताद धारना। ये बच्चा ढोलक वजांदा आ, अगर किसी ने कोई ढोलक सीखनी आ तो तुहाडा उस्ताद आ, भावें तुसीं तुहाडे च उम्र च ये छोटा आ, उस्ताद उस्ताद आ। भाई जी जस जी आ, अगर तुसीं पियानो दी उहदी सीखना चाहते हो तो तुहाडे उस्ताद ने, भावें तुसीं उन्हां तों उम्र च की हो, वड्डे हो, समझते हो, पर उस्ताद उस्ताद आ। फिर उस्ताद दी जो उस्ताद बोले वह करीदा, इदा नहीं वो तुहानूं आखे ऐसा करना, उन्हें ये औखा मैं इनू नहीं, मैं इदा ही करना है। सीख पाओगे, कामयाब हो जाओगे, इस तरह ही यह जीवन आ। क्योंकि सानू अपनी शरीर दियां इच्छावां नू, शरीर दियां गल्लां नू छड्डना पएगा। बोलो की आ, शरीर दियां गल्लां नू, क्योंकि उहदे कर्जदार असी नहीं आ, असी शरीर दे कर्जदार नहीं आ, असी उस यहोवा सर्वशक्तिमान दे कर्जदार आ, जिन्हें अपना इकलौता पुत्र दे के सानू की कीता, उतों उस गुनाह तों जो पहले आदम और हवा ने गलती किदी आज्ञा नू तोड़ के, अज भी परमेश्वर दे वचन च लिखिया आज्ञा न मानने वालियों में अब भी वो कारिए कौन, शतान। पर परमेश्वर दा वचन सानू दसदा कि अब जो मसीह में है उन पर दंड की आज्ञा नहीं है, उन्हां दे उपर सजा दा हुक्म नहीं है। बोलो कि उन्हां दे उपर सजा दा हुक्म नहीं है, तुहाडे वास्ते नहीं है। बोलो कि तुहाडे वास्ते नहीं है, नहीं नहीं तो नहीं,
ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਪੱਕਿਆਂ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਮੈਂ ਮਸੀਹ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਔਰ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਪ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਪ ਦੀ ਤਕਲੀਫ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪੈਸਾ, ਤੇਲਾ, ਕਾਰੋਬਾਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਆ, ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਭਾਰ, ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਘੋੜੇ ਖਾਣ ਤੋਂ ਚੰਗੀ ਹਾਂ, ਚੰਗਾ ਹਾਂ। ਪਰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਕਿਹਾ ਫਰੀ ਹੋ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਪਾਪ ਨੂੰ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਪੁਰਾਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਬਦਲ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਤਾਂ ਪਾਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ ਛੱਡੇਗਾ। ਮਾਫ਼ੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੀ, ਮਾਫ਼ੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੀ ਆ, ਮਾਫ਼ੀ ਕੀ ਮਿਲੀ ਆ, ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੀ ਆ। ਪਰ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਨੂੰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡੋਗੇ, ਸਮਝਦੇ ਨਾ, ਪੁਰਾਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਸਮਝਦੇ ਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨਿੱਕੂ ਦੇਮਸ ਨਾਮ ਦਾ ਵਿਅਕਤੀ ਆਇਆ, ਯਹੂਦੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਸੀ, ਔਰ ਜੋ ਮੂਸਾ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਵਿਵਸਥਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਦਿੱਤੀ, ਸ਼ਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਉਸ ਪਾਪ ਦੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾਂ ਨੂੰ। ਪਰ ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਕੌਣ ਆ। ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਯਹੂਦੀਆਂ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਮਾਰਾ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਲੋਕ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕਿਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਸਵੀਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਆਮ ਮਨੁੱਖ ਸਮਝਦੇ ਸੀ, ਸਮਝਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਇਆ, ਕਿ ਆਇਆ, ਔਰ ਆ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਬੋਲਦਾ, ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਗਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਆ, ਅਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਚਿੰਨ੍ਹ ਅਤੇ ਚਮਤਕਾਰ ਕਰਦਾ ਆ, ਤੂੰ ਵਿਖਾਉਂਦਾ ਆ, ਅਗਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆ, ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਰ। ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨੌਲੇਜ ਦਿੱਤੀ, ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਠੀਕ ਆ। ਪਰ ਨਿਕੋਦੇਮਸ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅਵਸ਼ਯ ਆ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਕਿ ਅਗਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਰਾਜ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਜਨਮ ਲੈਣਾ ਪਵੇਗਾ, ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ। ਪਰ ਉਹ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਨਿਕੋਦੇਮਸ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮਨੁੱਖ ਜਾਤੀ ਕੀ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਗਰਭ 'ਚ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰੇਗਾ, ਨਿਊ ਅਗੇਨ ਬਰਥ, ਦੁਬਾਰਾ ਜਨਮ। ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਆਤਮਿਕ ਗੱਲ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਆਤਮਿਕ ਗੱਲਾਂ। ਮਨੁੱਖ ਜਦੋਂ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਮਾਂ ਦੀ ਗਰਭ 'ਚ ਫਿਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰੇਗਾ, ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਜਨਮ ਹੋਏਗਾ, ਸਮਝਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਉਹ ਦੂਸਰਾ ਜਨਮ ਕਿਹੜਾ ਜਨਮ ਆ, ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ? ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਜਿੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਉਸ ਪਾਪ ਤੋਂ, ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਇੱਛਾ ਤੋਂ, ਮਤਲਬ ਪਾਪ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾ ਮਨੁੱਖ ਔਰ ਪਹਿਲੀ ਔਰਤ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਤੋਂ ਪੈਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖੂਨ 'ਚ ਪਾਪ, ਸਾਡੇ ਖੂਨ 'ਚ ਪਾਪ ਆ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਸਮੱਸਿਆ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਬਲਮਾਂ ਨੇ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਘਟੀਆਂ ਨੇ, ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਆ। ਪਰ ਨਵੇਂ ਸਿਰਿਓਂ ਜਨਮ ਲੈਣਾ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਅਵਸ਼ਯ। ਔਰ ਉਹ ਨਵਾਂ ਜਨਮ ਕਿਹੜਾ ਆ? ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆਤਮਾ ਔਰ ਜਲ ਸੇ, ਆਤਮਾ ਔਰ ਜਲ ਸੇ, ਆਤਮਾ ਔਰ ਜਲ ਸੇ। ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਕੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਬੋਲੋ? ਬਪਤਿਸਮਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਪਤਿਸਮਾ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਲਿਆ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਵੀ ਨੇ, ਔਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਯਿਸੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਵਸ਼ਯ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਆਤਮਾ ਔਰ ਜਲ ਸੇ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਜਨਮੇ ਤਦ ਤੱਕ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਰਾਜ ਨੂੰ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਜੇ ਉਹ ਨਿਊ ਜਨਮ ਉਸ ਪਾਪ ਤੋਂ ਫਰੀ ਆ, ਉਹਨੇ ਲਿਆ ਉਹ ਆਤਮਾ ਦਾ ਜਨਮ, ਬੈਪਟਿਸ ਮਤਲਬ ਉਹ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਅਗਰ ਉਹ ਪਾਪ ਕਰੇ, ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਸਵੀਕਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਅਜੇ ਵੀ ਉਹ ਉਸ ਪਾਪ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ। ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ? ਪਾਪ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਬਦਲਣਾ ਪਏਗਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਆਪਣੀਆਂ ਜੋ 5 ਸੈਂਸ ਨੇ,
पंज ज्ञान इंद्रियां ते तुहानूं की करना पएगा, कंट्रोल करना पएगा। अगर तुसी अपने आप ते फाइव सेंस पंज ज्ञान इंद्रियां ते कंट्रोल नहीं कर रहे हो तो इस न्यू बर्थ ए न्यू जन्म जिहड़ा आत्मा दे विच साडा उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने सानू दिता आ तुसी नहीं पहन सकते। जिवें फिलिपियों दी पत्री च लिखिया पुराने जीवन नू करनिया समेत ला सुटो ते नवे नू पहन लो। तो नवे नू पहनना पएगा। अगर असी नए नू पहन के पुराना समझे ना, मैं दस्या सी अगर मेरी शर्ट न्यू आ नवी आ ते पेंट मेरी बड़ी पुरानी जी आ ते देखन च मैं किदां दा लगांगा, जा मेरी पेंट न्यू आ ते शर्ट मेरी बड़ी पुरानी जी आ तो मैं बहुत अच्छा लगांगा। बस इदां ही आ साडे जीवन च भी कुछ इदां ही आ। असी नए और पुराने नू की नहीं करदे, समझ नहीं रहे इस जीवन नू असी की कर रहे नहीं आ, समझ नहीं रहे आत्मिक गल्लां नू। पर सानू समझना पएगा, की करना पएगा, समझना पएगा, क्योंकि अब जो मसीह में है उन पर दंड की आज्ञा नहीं है, उन्नते सजा का हुक्म नहीं है, है ही नहीं है। बोलो, क्यों? पाप अते मौत दी शराब तो उस व्यवस्था तो किन्ने सानू फ्री किया, किन्ने मुक्त किया है। बोलो, इसलिए परमेश्वर कहते तुसी शरीर के कर्जदार नहीं हो कि शरीर अनुसार दिन कट्टो। पर कई लोग कटते नहीं, बोलो की करते नहीं, कटते ने शरीर अनुसार दिन, पर अपने आप नू तनू चेंज करना पएगा, अपने मन नू बदलना पएगा। और किन्नू कहना पएगा, किन्नू कहना पएगा, परमेश्वर नू कहना पएगा कि मैं ये पाप की चीज़ आ, मैं इनू अपने जीवन च पूरा, अगर जानते हुए भी तुसी करी जा रहे हो, बोलो की हो, जानते तो हो पर अज भी तुसी जान के वह पाप दीआं गल्लां नू अपने जीवन च पूरिया कर रहे हो तो पाप तुहानू कदे भी छड्डेगा नहीं, छड्डेगा तो साथ साथ तुहाडे चलेगा, नाल नाल चलेगा। माफ़ी तो जरूर मिल गई है पर अज भी अगर अपनी अभिलाषा अपनी शरीर दीआं चीज़ां ते मन ला के असी बैठे हाँ, अज भी उही विचार उही ख्याल ने पुराने वाले साढ़े, जिदा असी पहला सोचते ही परमेश्वर ने कहा हूँ किसी भी गल की चिंता, पर तुहाडे अंदर पाप का वो सेंस वो समझ अंदर आ कि मैं चिंता करनी है, मैं चिंता। तो अगर तुसी कर रहे हो तो पता लग रहा कि अजे भी तुसी कादे विच हो, क्योंकि तुहानू अपना आप तुहानू अपने आप नू अपने मन नू चैक करो। बोलो की करो, अपने मन नू चैक करो, समझदे हो? जिवें यूहन्ना ने कहा अगर कोई कहिंदा मैं सच नू जान गया हां, की जान गया, और उहदियां आग्ञावां नू पूरा नहीं कर रहा तो वह झूठा आ। बोलो की आ, वो इंसान झूठा आ जो उहदियां आग्ञावां नू पूरा नहीं कर रहा। इसलिए असी परमेश्वर की हर आग्ञा असी उहदी हर इच्छा नू की करना, पूरा करना है। बोलो की आ, पाप वाली चीज शुरुआत विच तो बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा मज़ा आता वो पाप वाली चीज़ में। बोलो कि आता आ, पर थोड़े समय मिठा यार जड़ा हुंदा ना खान विच बड़ा लगता आ, पर वो जड़ी कड़वी चीज़ आ खान विच वो तुहानू लगेगी पर उहदा असर ज़्यादा होएगा। इस तरह ही परमेश्वर के वचन ने लैन विच तुहानू थोड़ी थोड़ी हिचकचाहट हुंदी आ, पर मिठा जहर संसार दी वो चीज़ां वो जल्दी नाल तुसी लै लैंदे हो पर उहदा असर तुहाडे जीवन च माड़ा हुंदा आ। पर कड़वी चीज़ लैन विच थोड़ा प्रॉब्लम आ, पर लैन तो बाद उहदा असर की हुंदा उन्ना ही जबरदस्त हुंदा है। पर हर एक बंदा हर एक इंसान जिवें परमेश्वर ने कहा जिन्हों वो पुत्र बनाउंदा आ उन्हों वो कोड़े भी लगाउंदा आ उन्हों डांट भी देंदा आ। अगर तुसी डांट नहीं सही अगर कुछ तुहानू कुछ बोलन लई हो सकदा, जिवें मैं दस्या कि धमान कोड़ी नू जदों बोलिया तो उहने उहदे मन च गुस्सा आ गया, की आ गया, गुस्सा आ गया। अगर ना आउंदा उहदी गल सुन के उदां करदा तो की उहनूं चंगियाई मिलनी नहीं सी, मिलनी मिलनी सी। अज भी परमेश्वर की आ सब नूं ओह जीवन देण दे लई की आ तैयार आ,
सब नूं जीवन देण दे लई तैयार आ, पर असी अपने आप नूं अपने मन नूं किहदे नाल तैयार करना है? हर समय एक समय आ एक नहीं आ, तदों भी तुसी की रहो तैयार रहो। अगर नहीं भी समा तो तुसी किहदे नाल तैयार रहो? और तुसी बने रहो, चलते रहो, बने रहो, चलते रहो, वधदे रहो, क्योंकि तुहाडे जीवन नूं कौन चंगा करन वाला, कौन तुहाडे घरानियां नूं बदलन वाला, कौन तुहानूं आशीष देण वाला, कौन तुहानूं बरकत देण वाला, इस गल बारे तुसी जाणदे? क्योंकि कौन जानदा है, जिवें लिखिया ना, मनुखां विच्चों कोई किसे मनुख दीआं गल्लां नूं जाणदा, पर परमेश्वर दा आत्मा तुहाडीआं गूढ़ गल्लां, तुहाडे मन च की ख्याल ने, की सोचा ने, किन्नू पता है? नहीं पता, पता कि नहीं पता? उन्हूं पता आ, तुहाडे मन च की चलदा आ, तुहाडे मन च किन्नीआं सोचा ने, किन्ने ख्याल ने, कौन जानदा? परमेश्वर जानदा। ते जिहड़ा जानदा आ, क्योंकि मनुखां विच्चों कोई मनुख दीआं गल्लां जानदा, पर परमेश्वर दा आत्मा लिखिया तुहाडियां गूढ़ गल्लां भी जानदा। अगर वो जानदा आ तो लिखिया अपनी सारी चिंता किहदे उत्ते सुट दिओ, अपना सारा फिक्र किहनूं दे दो? अपनी सारी दी सारी। पर असीं दिंदे नहीं आ, असीं इदां ही आए, इदां ही आके लैके आए, इदां ही लैके बैठे हाँ। एक उदाहरण सुनी ना कि एक लेडीज सी, उन्हें एक पंड चुकी हुई सी, और कोई रेड़े वाला है ना चालक आया और उन्हें बोलिया जी बैठ जाओ भारी आ, और बैठ तो गई, पर उन्हें वो पंड अपने बैठ के सिर दे उपर ही रखी। तो बैठे का कुछ फायदा आ? कही इस तरह नहीं, उन्हू अ सुट के जायो और फ्री होके जायो, असुट के जायो और फ्री होके जायो, क्योंकि तुहानू केड़ा जीवन मिलिया, भारी वाला के हल्के वाला? बोलो, तुसी कादे नाल जीना? परमेश्वर ने कहा मेरा धर्मी जन कादे नाल जीवेगा? विश्वास नाल जीवे। मेरा धर्मी जन, इस सब तो पहला तो उसी पता लगाना ना, असी पापी हाँ कि धर्मी हाँ? अगर धर्मी हाँ तो धर्मी वर्गी चाल क्यों आ सुनिया? हथ खरियां दे ली ओ वधाउंदा है यह, फिर समुंदर भी आ जाए गाड़ी क्या जाए, उन्हों भी दो पाग बलदी हुई पट्ठी आ, उन्हों भी सी ठंडा, भुखे शेरां दे भी की कर देंदा मूँह। तो तुहाडी समस्या वड्डी आ, बोलो तुहाडी समस्या वड्डी आ, तुहाडी प्रॉब्लम वड्डी आ, पर तुसी फैसला लेना नए जीवन विच चलण दा, नए जीवन दा, नवा जीवन जिहड़ा तुहानूं मिलिया मसीह विच, वह वाला नहीं पहले आदम वाला नहीं, जिन्हें एक गलती करके और पूरी पृथ्वी नूं श्राप लैंदा, पूरी पृथ्वी च की लैंदा उन्हें श्राप, वो श्राप साढ़े उपर आ, पर साढ़े प्रभु ने उस श्राप नूं साढ़े उपरों तोड़िया अपना पवित्र खून का बलिदान दे के क्रूस ते। की तोड़िया आ उस श्राप नूं? साढ़े उपरों तोड़िया आ। पर तुसी उस, अगर अज भी तुहानूं लगदा आ तो तुहानूं समझना पएगा अपनी ज्ञान इंद्रियां जो तुहाडे अंदर ने, पंज ज्ञान इंद्रियां समझदे हो, वेखना, सुनना, बोलो, वेखना, सुनना, सुंघना, खाना, स्पर्श करना, पंज ज्ञान इंद्रियां तुहाडे अंदर काम करदियां। तुसी अगर तुसी वेखदे हो अपनी ज्ञान इंद्री ते, कंट्रोल करदे हो कि ये पाप की चीज़ आ, इहनूं मैं नहीं करना, तुहानूं पता लग रहा तुसी परमेश्वर की उस प्रबंध विच हो। अगर तुसी सुन के बुरी चीज़, गलत चीज़ां सुन के तुहाडे अंदर जगह बना रही आ, तो समझो तुहाडे अंदर पाप आ। अगर तुसी सुन के इस अनुसार पाप की चीज़ नूं, पाप दीआं गल्लां सुन के तुहाडे अंदर आ रही आ पर बन नहीं रही, तो तुसी कंट्रोल कर रहे हो और परमेश्वर का वचन तुहाडे जीवन च पूरा काम कर रहा। की कर रहा फिर तुहाडे जीवन च? की कर रहा परमेश्वर का वचन? कम कर रहा। अगर तुसी कंट्रोल कर रहे हो अपने आप, तुहानूं पता कि चीज़ गलत आ,
मतलब सुनिया ना, मेरे पैर बुरियाई नू चले ते उन्ने अपने पैरां विच किल ठुकवा ले, तुहाडे लई उन्ने सारा कुछ कीता। पर तुहानू अपने आप नू ना ज्ञान इंद्रियां ते कदी कदी हो सकदा कईआं नू ओह रुकावट पैंदी कि पैंदी आ, कईआं को आण दे लई रुकावट आ कि आण तैयारी तो कीती बस रह गए। किदां हो सकदा आ? अगर तुहानू परमेश्वर नाल प्रेम आ, अगर तुसीं जाणदे हो, क्योंकि दुनिया का प्रेम सीमित आ पर परमेश्वर का प्रेम असीमित आ, जिहदी कोई भी सीमा, उन्हूं बोलदे अगापे प्रेम। किहड़ा प्रेम? अगापे प्रेम जिहड़ा तुहाडे नाल उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने किया है। उस सीमित प्रेम नहीं, असीमित आ, जिहदी कोई सीमा, तुहाडे नाल उह प्रेम किया। लिखिया असंभव आ, कोई अपने मित्रां दे लई कोई प्राण दे सकदा, पर साडे लई प्रभु ने वो तुहानू मित्र भी आखदा है। समझदे हो कि आखदा तुहानू वो मित्र भी? मित्र समझदे ना, तुसीं उहदे मित्र हो, यार हो, दोस्त भी हो, फ्रेंड हो तुसीं उहदे, सारे हैंडशेक करो, प्रभु नाल हैंडशेक करना चाहुंदे हो? हैंडशेक समझदे आ, हाथ नू मिलाना, प्रभु ने क्या अपना हाथ विदा मेरी वल। तो सुके हाथ वाला की हो गया? तुरंत चंगा हो गया। की हो गया? सानू वधाना पेगा अपना मन दे लई, पर जे तुहाडा मन तुहानू दोष ला रहा, तुहाडे जीवन च बुरे विचार बन रहे ने, बुरे ख्याल बन रहे ने, तो तुसी अजे भी पाप दे उस पुराने जीवन च जे। फिर जिहड़ा परमेश्वर ने कहा अब जो मसीह में उन पर दंड किया गया नहीं है, उन्होंने सजा का हुक्म, पर उन्होंने समझना पड़ेगा, इस गल नू पक्का करना पड़ेगा। हो सकता अगर तुम इस गल नू पक्का नहीं किया, हो सकता तुम पुराने बाबे को भी चल जाओ। किधर को चल जाओ? पुराने बाबे को भी चल जाओ, बोलो उत्थे भी जाके वेख लैंदे आ, गल नहीं बनती पई मेरी। परमेश्वर तो पर अपने वचन च कह रहे हैं कि तुहाडे उत्ते सदा हुक्म। हो सकदे तुसी पुराने बाबे को भी जाके अपना फिर तो तुसी सोचो, चलो उहदे को भी करा के देख लैंदे आ, क्योंकि तुहानू नॉलेज नहीं, ज्ञान नहीं है, डिफरेंट फर्क ना पता नहीं है, तो फिर तो तुसी पाप कर रहे हो, दुगना श्राप अपने जीवन ते लैके आ रहे हो, दुगना श्राप अपने जीवन च लैके आ रहे हो। पर जे तुहानू समझ आ कि मैं फ्री हाँ, मैं यीशु दे कोड़े खान तो मैं की हाँ, बोलो मैं फ्री हाँ, तो मैनू अपनिया फाइव सेंस, पांच ज्ञान इंद्रिया ते कंट्रोल करना है। ठीक है ना? मैं जिवें परमेश्वर दा दास, वो कहिंदा हर एक उच्ची गल जो मसीह दी पहचान दे विरुद्ध उठती आ, मैं उहदा खंडन करदा हाँ, मैं उहनू अपने अंदर बन नहीं दिंदा। बोलो, मैं उहनू अपने अंदर नहीं नहीं बन देंदा। अजकल मोबाइल फोन दे उपर बहुत कुछ आ, बोलो की आ? बहुत कुछ आंदा आ, पाप दियां चीज़ां बहुत सारिया ने फोन दे उपर। तुसी ध्यान करना आ वेखन तो बाद कि मैं इहनू वेखना आ जां मैं उहदा मजा लैणा आ। तो तुसी अगर तुहानू पता है पाप दी गंदी चीज़ आ, उहनू डिलीट मारो, उहनू अगे करो, क्योंकि तुहाडे वास्ते नहीं आ, तुहाडे वास्ते नहीं आ। अगर कोई बुरियाई कर रहा तो मत सुनो, ऐदा नहीं है कि उहदे विच शामिल हो जाओ। अगर बुरियाई कर रहा तो उहदे विच शामिल ना हो, उहदी वल्लों कन्न अपने बंद करो और बोलो नहीं, उह च शामिल नहीं होना, क्योंकि तुसी किहदे सहभागी हो, तुहाडा तुहाडा किहदे नाल, तुहाडी किहदे नाल सहभागता आ। इसलिए लिखिया कि तुहाडा सुभाउ भी किहदे वर्गा हो जाना चाहीदा आ। अगर तुहाडी सुभावता इदां दी आ, अगर कोई एक दूजे की दास सेविक भी जां कलीसिया की मंडली भी किसी की बुरियाई कर रही है, वह शराप लैके आ रहा। अगर एक मंडली दे अंदर कोई दूसरे सेविक दास की भी बुरियाई करता है, समझते हैं? हाँ, सब ने अच्छा आ, तुहाडा काम नहीं आ। बोलो, वो आपे प्रभु उन्हूं वेखेगा। बोलो कि वेखेगा उन्हूं,
ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਨਿਆਂ ਆਪੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਲਵੇਗਾ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਗਲਤ ਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆ। ਔਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਅਸੀਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੀ ਆ? ਮਸੀਹ ਦੇ ਅੰਗ ਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਸਭ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਕੀ ਆ? ਮਸੀਹ ਦੇ। ਅਗਰ ਇੱਕ ਅੰਗ ਨੂੰ ਕੱਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਦੂਜਾ ਉਹਦਾ ਸਹਾਇਕ ਬਣੇ, ਉਹਦਾ ਮਦਦਗਾਰ ਬਣੇ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਗਰ ਚੋਂ ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਰੱਖੋ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਚੋਂ ਚਾਰ ਜਾਂ ਪੰਜ ਲੋਕ ਹੋ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਰਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਵਚਨ ਚ ਲਿਖਿਆ ਪ੍ਰੋਤਸਾਹਨ ਇਕੱਠਾ ਹੋਣਾ ਨਾ ਛੱਡੋ। ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ? ਕਿ ਪ੍ਰੋਤਸਾਹਨ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰੋ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਰੇ? ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਰੇ? ਅਗਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਘਟੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨਵੇਂ ਜੀਵਨ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆ, ਪੁਰਾਣੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਲਿਖਿਆ ਆਪਣੇ ਹਿੱਤ ਦੀ ਨਹੀਂ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਹਿੱਤ ਦੀ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਕਰੋ। ਅੱਜ ਕਈ ਕਦੀ ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ। ਬੋਲੋ ਪ੍ਰਭੂ ਧੰਨਵਾਦ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਤੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਚੁੱਕਾ, ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇ ਚੁੱਕਾ। ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆ ਨਹੀਂ ਆ, ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕਰ ਚੁੱਕਾ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੀ ਆ? ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਪਰ ਜੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੜਨਾ ਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁੜਨਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚੋਂ ਦੂਰ ਕਰੋ। ਕੁੜਨਾ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰੋ? ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚੋਂ ਦੂਰ ਕਰੋ। ਔਰ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਮਨ, ਇੱਕ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲਾ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾਸ ਪੌਲਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਪਹਾੜਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾਵਾਂ, ਸਵਰਗ ਦੂਤਾਂ ਦੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਬੋਲਾਂ, ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਪ੍ਰੇਮ ਨਹੀਂ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਠੰਡ ਠੰਡ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਕੀ ਆ? ਸ਼ੈਣਾ ਚਾਂਸ, ਖਾਲੀ ਆ, ਖਾਲੀ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਪ੍ਰੇਮ ਵਿੱਚ ਭਰਿਆ। ਹੁਣ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾ, ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਨਾ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭਰਨਾ ਆ। ਕੀ ਕਰਨਾ? ਮੈਂ ਉਸ ਆਤਮਾ ਨਾਲ, ਉਸ ਪ੍ਰੇਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਭਰਨਾ ਆ। ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਖਾਲੀ ਆ ਤੋ ਕੁਛ ਵੀ ਜੀਵਨ 'ਚ ਤਬਦੀਲੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, ਕੁਛ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਕੌਣ ਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਪਾਪੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਧਰਮੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਪਾਪੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਧਰਮੀ ਹਾਂ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਪਾਪ ਤੋਂ ਮਾਫ਼ੀ ਕਿੰਨੇ ਦਿੱਤੀ ਆ? ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਲਾਵੇਗਾ, ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਅਜੇ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਆ, ਅਜੇ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਅਜੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇ ਸਾਡੇ ਠਾਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਮਿਲਣਾ ਤੈਨੂੰ? ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਆ, ਬੋਲੋ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ? ਤੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਮਿਲਣਾ ਆ? ਉਹ ਛੱਡ ਠਾਂ, ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆ, ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ? ਉਹ ਇਹ ਕਿਸਮਤ ਦੀਆਂ ਖੇਡਾਂ ਆ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਆਂਢੀ ਗੁਆਂਢੀ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਮਿਲੇ ਕਿ ਕਿਸਮਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਜੋ ਕਿਸਮਤ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਉਹੀ। ਪਰ ਸਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਕਿੰਨੇ ਲਿਖਿਆ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਕਿਲ ਠੁਕਵਾ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਨੂੰ ਬਦਲਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਾਪ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਦਾ ਲੇਖ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਮਨੁੱਖ ਅਤੇ ਪਹਿਲੀ ਔਰਤ ਨੇ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ। ਪਰ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ। ਤੋ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਉਹ ਸ਼ਰਾਪ ਲਿਖਿਆ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ, ਉਹ ਕਰਮ ਦਾ ਲੇਖ, ਪਾਪ ਦਾ ਕਰਮ ਸੀ ਉਹ। ਜਿਵੇਂ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ, ਜੋ ਕਰਮਾਂ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਉਹੀ ਹੋਣਾ ਆ, ਉਹੀ ਮਿਲਣਾ ਆ। ਉਹ ਲੈ ਕੀ ਪੈਦਾ ਜਾਂ ਉਹ ਐਵੇਂ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਆ, ਐਵੇਂ ਹੀ ਆ, ਬਸ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆ ਜੋ ਲਿਖਿਆ। ਕਈ ਸੋਚਦੇ ਆ ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਕਈ ਬੁੱਧੀ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ। ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਚਲੋ ਜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆਪੇ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆ, ਜਦੋਂ ਕਰਨਾ ਹੋਊਗਾ। ਅਰੇ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਕਰਦਾ, 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਚੰਗਾ ਕਰਦਾ, ਕਰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਆਸ਼ੀਸ਼ਾਂ, ਸਭ ਕੁਝ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਆ। ਸਭ ਬੋਲੋ ਆਮੀਨ। ਦਿੱਤਾ ਆ, ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ? ਦਿੱਤਾ ਆ। ਤੋ ਕਦੀ ਕਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗਾ, ਬੋਲੋ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਾ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਨੌਲੇਜ ਹੈ, ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਗਿਆਨ ਆ, ਪੁਰਾਣਾ ਪੁਰਾਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ,
ਇਹ ਗਿਆਨ ਪੁਰਾਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਆ ਕਿ ਜੋ ਕਰਮਾਂ ਚ ਲਿਖਿਆ ਉਹੋ ਹੀ ਹੋਣਾ ਆ। ਕਈ ਬੋਲੇਗਾ ਉਹ ਕੋਈ ਨੀ ਜੀ ਆਪੇ ਹੋ ਜਾਊਗਾ, ਆਪੇ ਉੱਪਰ ਕੁਛ ਨੀ ਜਾਣਾ, ਭੁਲੇਖਾ ਜੇ ਇਹ ਆਪਣੇ ਮਨ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿਓ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਆਗਿਆ ਹਰ ਇੱਛਾ ਹਰ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਪੈਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਿਆਂ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਉਹਦੀ ਹਰ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਿਆਂ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੀ ਹਰ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਆਉਣਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਰੀਤੀ ਨਾਲ ਉਸ ਪਾਪ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ ਆ। ਕੀ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ? ਉਸ ਪਾਪ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਜੀਵਨ ਮਿਲਣਾ। ਕੀ ਮਿਲਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਕਿਹੜਾ ਜੀਵਨ? ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭੂ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ? ਸਵਰਗ 'ਚੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ। ਪਰ ਜੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਜੋ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਕਰਮਾਂ 'ਚੋਂ ਹੋਣਾ, ਆਪੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਉਸ ਉਮਰ ਭਰ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਕੇ ਆਪੇ ਕਰੂਗਾ, 5 ਸਾਲ 10 ਸਾਲ 15 ਸਾਲ 20 ਸਾਲ, ਆਪੇ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਦ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਿਚਾਰੇ ਖੁਦ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚੋਂ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭੂ ਸਵਰਗ ਤੋਂ, ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਜੀਵਨ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ? ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਸਭ? ਕਈ ਕਈ ਲੋਕ ਪ੍ਰਭੂ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਵੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਨੌਲੇਜ ਕਈ ਟੀਚ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਭੂ ਵਿੱਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਸਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦੁੱਖ। ਕਈ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਟੀਚ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਸਹੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦੁੱਖ। ਨੋ ਨੋ ਨੋ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਸੀ ਉਹਨੇ ਸਹਿ ਲਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਧਰਮੀ ਸਨ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਵਿਪਤੀਆਂ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਪਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਲਈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੇਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੇਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਲਈ। ਪਰ ਧਰਮੀ ਜਨ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਚੌਕਸੀ ਕਰੇਗਾ, ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਸਮੱਸਿਆ, ਕਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ। ਐਂ ਜਿਹੜੀ ਬੀਬੀ ਜੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਕੇ ਵੋਕਰ 'ਤੇ, ਇਹ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਆਏ ਤਾਂ ਵੋਕਰ 'ਤੇ ਹੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੰਜੇ 'ਤੇ ਹੀ, ਮੰਜੇ 'ਤੇ ਵੋਕਰ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦਾ, ਫਿਰ ਵੋਕਰ ਛਡਾਇਆ, ਫਿਰ ਖੂੰਡੀ 'ਤੇ, ਫਿਰ ਖੂੰਡੀ ਵੀ ਛੱਡੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਅੱਜ ਫਿਰ ਵੋਕਰ ਆ। ਕਾਰਨ ਸਮਝਣਾ ਪਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੂਰੀ ਰੀਤੀ ਨਾਲ ਕਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੂੰ ਪਤਾ ਸਾਨੂੰ ਲਗਾਉਣਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਣਾ ਪਏਗਾ? ਹਰ ਗੱਲ ਦੇ ਲਈ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕੋਈ ਸਮੱਸਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਆਏ, ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ, ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਮੱਸਿਆ ਆ, ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਇਹ ਘਟੀ ਆ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਤੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਆ ਪੁੱਛਣ ਦਾ। ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਚੁੱਪ ਚੁੱਪੀਤੇ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਸੰਸਾਰ ਵਾਂਗੂ, ਉਹ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਪੇ ਪ੍ਰਭੂ ਕਰੇਗਾ। ਆਪੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕੁਛ ਵੀ, ਆਪੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਹਰ ਇੱਛਾ, ਉਹਦਾ ਹਰ ਆਤਮਿਕ ਕਾਨੂੰਨ, ਉਹਦੇ ਨਿਯਮ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਲੰਬਾ ਜੀਵਨ ਜਾਏਗਾ, ਕੀ ਜਾਏਗਾ? ਲੰਬਾ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਜਾਏਗਾ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਦੀਪਕ ਜੀਵਨ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ ਆ, ਅਨੰਤ ਜੀਵਨ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ, ਇਸ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇੱਕ ਜੀਵਨ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਤੋਂ ਨੌਲੇਜ ਆ, ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਲੰਮਾ ਸਮੇਂ ਜੀਏ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਉੱਪਰ ਸਜ਼ਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਲਦੀ ਉਸ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ, ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਇੱਕ ਵਿਧਵਾ ਦਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟਾਂਤ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਰੋਜ਼ ਆਪਣੇ ਹਾਕਮ ਕੋਲ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੋਂ ਉਸ ਹਾਕਮ ਨੇ ਉਹਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੀ ਰਹੀ? ਪੁਆਇੰਟ ਨੋਟ ਕਰਨਾ ਇਸ ਗੱਲ ਲਈ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਉਸ ਹਾਕਮ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਤੇ ਉਸ ਵਿਧਵਾ ਦੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਨਿਆਈ ਸੀ, ਹਾਕਮ ਕੀ ਸੀ? ਇੱਕ ਨਿਆਈ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਵੀ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਨਿਆਈ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਪਿੰਡ ਦਾ ਇੱਕ ਸਰਪੰਚ ਵੀ ਨਿਆਉ ਕਰਦਾ ਆ, ਔਰ ਜੱਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਨਿਆਉਣ ਲਈ ਲੋਕ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਦਾ ਇੱਕ ਨਿਆਈ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਉਹ ਮੁਦਈ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਸੀ, ਔਰ ਰੋਜ਼ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਲਿਖਿਆ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੋਂ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਮਨ 'ਚ ਸੋਚਿਆ ਕੜੀ ਮੁੜੀ ਆਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨੱਕ ਵਿੱਚ ਕੀ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਦਮ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਇਹਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਆ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਕਾਰੀ? ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕਿੰਨਾ ਕਿਹਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ,
ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕਿੰਨਾ ਕਿਆ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਲਈ? ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ। ਇਹਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਆ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ? ਕਰ ਹੀ ਦਿੰਦਾ ਆ। ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਅਧਰਮੀ ਨਿਆਈ ਕੀ ਆਖਦਾ ਆ, ਕੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਦੇ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਹੋ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੱਕਿਆ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਚੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਹੀ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਸਭ ਕਿਹਦੇ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਹਾਂ? ਅਸੀਂ ਕਿਹਦੀ ਇੱਛਾ ਨਾਲ ਬੁਲਾਏ ਗਏ ਹਾਂ? ਕਿਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ? ਔਰ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਮੇਂ ਕੀ ਰਹੋ? ਤਿਆਰ ਰਹੋ। ਮੈਂ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਮੇਂ। ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਆ, ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਸਮਾਂ। ਅੱਜ ਸਮਾਂ ਆ, ਨਹੀਂ ਵੀ ਆ ਤੇ ਤਦ ਵੀ ਤਿਆਰ ਰਹੋ। ਕੀ ਰਹੋ? ਜਦੋਂ ਅੰਨੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਚਾਹ ਥੁੱਕਿਆ, ਮਿੱਟੀ ਲਾਈ, ਇੱਦਾਂ ਕੋ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਲੀਓ ਕੁੰਡ ਵਿੱਚ ਧੋ। ਉਹ ਦੂਰੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਲੀਓ ਕੁੰਡ ਕਿੰਨੀ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਆ? ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਭੀਖ ਮੰਗਦਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਪੇਟ ਲਈ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਭ ਕੁਝ ਆਪਣੇ ਪੇਟ ਲਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਲਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ? ਪਰ ਉਹਨੇ ਨੇ ਸੋਚਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਕਈ ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਇਸੇ ਜੀਵਨ ਨਾਲੋਂ ਮੌਤ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਚੰਗੀ ਆ। ਪਰ ਉਹਨੇ ਨੇ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਮੰਨਿਆ। ਔਰ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ ਤੇ ਪੈਦਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਨੇ ਲਈ ਔਖਾ ਆਇਆ ਜਾਣਾ, ਅੰਨੇ ਲਈ ਕੀ ਸੀ? ਔਖਾ। ਪਰ ਉਹ ਤਦ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਤੋ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਵਿਧਵਾ ਵਾਲਾ, ਦ੍ਰਿਸ਼ਟਾਂਤ ਵਾਲਾ ਉਹ ਜੀਵਨ ਨਹੀਂ ਪਾਓਗੇ, ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ? ਪਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਗਿਆ ਔਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਉਸਤਾਦ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕੀਤਾ ਆ, ਤੋ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਦਵਾ ਦਵ ਧੋਇਆ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਕਿਹਾ ਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੌਣ ਕਹਿ ਰਿਹਾ? ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਕੌਣ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਤੋ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਉਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰੋ? ਉਹਨੇ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਾ ਕੇ ਧੋਇਆ ਔਰ ਤੁਰੰਤ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖਣ ਇਸ ਡਾਕਟਰ 'ਚ ਆਈਸੈਟ ਡਾਕਟਰ ਜੋ ਨਜ਼ਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀ ਆ ਉਹ, ਪਰ ਉਹ ਲਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਗਰ ਨਜ਼ਰ ਪਿੱਛੋਂ ਚਲੇ ਗਈ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਲਾਜ ਉਹਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਆ? ਔਰ ਉਹ ਕੌਣ ਆ ਤੁਹਾਡਾ? ਉਹ ਕੌਣ ਆ ਤੁਹਾਡਾ? ਕਿਹੜਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ? ਕਿਹੜਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ? ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕੌਣ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕੌਣ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਲਾਉਂਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਲਾਏਗਾ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆ ਔਰ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ, ਉਹ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਸਮਰੱਥ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਰੰਤ ਉਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰੋਗੇ। ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਇੱਕ ਵਿਧਵਾ ਵਾਂਗੂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ? ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜੀਓਗੇ। ਬੋਲੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ? ਤੁਸੀਂ ਤਦ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲੋਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ? ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਇੱਕ ਟੈਸਟਮਨੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਨਾ ਇੱਕ ਸਿਸਟਰ ਦੀ, ਕਿ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਦੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਸੀ ਪੱਗਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਭੈਣ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਜਾਣਿਆ ਸੀ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਜੀਵਨ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਸੀ। ਪਰ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ, ਉਹਦਾ ਜੀਵਨ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਬੰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਉਤਰਿਆ ਔਰ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਫ੍ਰੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਔਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਲਿਆ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜੀਣ ਦਾ, ਫਿਰ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬੋਲ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਆ, ਮੈਂ ਖਰਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਅੱਜ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬਲਦੀ ਹੋਈ ਭੱਠੀ ਅਤੇ ਭੁੱਖੇ ਸ਼ੇਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਉਹ ਸਮਰੱਥ ਰੱਖਦਾ ਜੀ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਆ, ਕਿਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ?
ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਅਗਰ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਤੋਂ ਡਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਕੋਈ ਲੋਕ ਮਸੀਹ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਛਪਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ, ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚੁੱਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਈ ਕੋਈ ਛਪਾਵੇ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ, ਵੀ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਤਦ ਵੀ ਉਹ ਪਾਪ ਵਿੱਚ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤਾ, ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਪਾਪ ਦਾ ਸ਼ਰਾਪ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਪਰ ਆ। ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਛਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਦੇ ਲਈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ, ਆਓ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਓ, ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਜਾਣੋ। ਕਿਹਨੂੰ ਜਾਣੋ? ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਜਾਣੋ। ਤੁਹਾਡਾ ਜੀਵਨ ਉਹਦਾ ਤੇ ਚੰਗਾ ਹੋ ਹੀ ਜਾਣਾ ਆ, ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਕਈ ਲੋਕ, ਅਗਰ ਮੰਨ ਲਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀ ਹੋ, ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਕੋਲ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ? ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਾਣਦਾ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਆ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਸੁਣੋ, ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਬੋਲ ਪੈਸਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਦੀ, ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਖੁਸ਼ੀ? ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਨਾ। ਆਹ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਇਹ ਚਿਹਰੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ, ਤਾਂ ਐ ਚਮਕ ਗਏ ਪੈਸਿਆਂ ਤੋਂ, ਪਰ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ, ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਦੇਵੇਗਾ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਤੋ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ। ਹਾਂਜੀ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਰ ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓਗੇ? ਚਲੋ ਹੋ ਜਾਓ ਤਿਆਰ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਲਿਡ ਮੰਨ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਬ 'ਚ ਭਾਵੇਂ ਕੁਛ ਵੀ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਧਰਮੀ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਪਾਪੀ ਨਹੀਂ ਹੋ। ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਪੀ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਧਰਮੀ ਸਮਝ ਕੇ ਜੀ ਰਹੇ ਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਸ਼, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਮ ਤਾਂ ਹੋਏ ਹਰ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਮਝਦੇ ਆ? ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰ ਮਿਲ ਜੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਦ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਦੂਜਾ ਦਰਦ ਵਾਲਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਅਜੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਕਰਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਉਤਰਿਆ, ਅਜੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੱਸਾਂ? ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕੌਣ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਆ? ਕਰ ਚੁੱਕਾ। ਇਸ ਲਈ ਕਿਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਵਿੱਚ ਵੱਜ ਜਾਓ, ਕਿਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਵਿੱਚ ਵੱਜ ਜਾਓ। ਅਗਰ ਪਤਰਸ ਇੱਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਚੇਲਾ ਸੀ, ਅਨਪੜ੍ਹ ਸੀ, ਅਗਰ ਉਹਨੂੰ ਉਹਨੇ ਨਾ ਸਿੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਇੱਕ ਜਮਾਂਦਰੂ ਲੰਗੜਾ, ਉਹਨੇ ਕਦੀ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗਾ ਕਰ, ਤੁਸੀਂ ਚੰਗਿਆਈ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਚੁਣੇ ਗਏ ਹੋ ਸਾਰੇ। ਆਮਿਨ ਬੋਲੋ, ਆਮਿਨ ਆਮਿਨ। ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਓਡੀ ਵੱਡੀ, ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਆਮਿਨ, ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਓਨੀ ਵੱਡੀ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਕਰਨ ਲਈ ਬੁਲਾਏ ਗਏ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਕਿੰਨੇ ਲੈ ਲਏ ਆ? ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਕਿੰਨੇ ਲੈ ਲਏ ਆ? ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖੋ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਲਾਉਂਦਾ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਾਓ ਦਾਊਤ ਵਾਂਗੂ। ਦਾਊਤ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ? ਹੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਚੁੱਪ, ਮੇਰੀ ਆਸ ਮੇਰੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਆਸ ਹੈਗੀ ਆ, ਹੱਥ ਅਲਾਓ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਸ ਆ, ਬੋਲੋ, ਸਭ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਬੋਲੋ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅਬ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਮੇਰੀ ਹਰ ਜ਼ਰੂਰਤ, ਮੇਰੀ ਹਰ ਕਟੀ, ਮੇਰੀ ਹਰ ਤੰਗੀ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਹਰ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਆਪ ਜਾਣਦੇ ਹੋ,
आप सामर्थी परमेश्वर मेरे, आप पूरियां करने वाले हो, क्योंकि आप इंसान नहीं हो, आप इंसान नहीं हो। और मेरे को जब तक जीवन है प्रभु तेरे विच में, हर गल विच वफादारी नाल तेरे नाल में जीवन बतीत करांगी, जीवन बतीत करांगा जिंदगी पर। परमेश्वर मैं आज वादा कर दी हाँ, मैं वादा करदा कदी भी ताड़े तो दूर नहीं होवांगी। ये सच जो मैनू मिलिया इहदे विच मैं होर पलांगी, मैं होर पलांगी और वधांगी और वो जीवन पावांगी जेड़ा पृथ्वी दे सब मनुखां नू तुसी अपने पुत्र यीशु दे नाम च ते चुके हो। आमीन आमीन। कोई सजा दा हुकम बोलो, अज तो तुहाडे उत्ते कोई सजा दा हुकम नहीं है, तुहाडे उत्ते किसी भी तरह का कोई तकलीफ, कोई पाप का कोई अधिकार नहीं, तुसीं फ्री हो। बस अज तो जीन लई अपने मन नूं तैयार कर लो, की कर लो, अज लई रुक रुक के नहीं जीना, बोलो एक आस दे नाल एक विश्वास नाल जीना, रुक रुक के नहीं जीना, समझदे हो। आओ अपनी अखां नूं बंद करिए और अज दे उस नियम नूं भी नूं बोन दे लई असी अपने मन नूं खोलांगे, क्योंकि जो लोग अपने बी विच अपने मन नूं खोल देने, मैं जानता कि उन्होंने किन्नी आशीष आने वाली है, किन्नी बरकत देने वाली है, पर प्रभु ने कहा मनुख दो स्वामियों की सेवा, क्योंकि एक नाल प्रेम रखेगा तो दूजे नाल वैर रखेगा। अगर तुहाडा मन धन ते आ तो फिर तुसी परमेश्वर नूं खुश है। हुणे सुनिया ना, सुनिया कि नहीं सुनिया, असी नए और पुराने जीवन के बारे, फिर क्योंकि अजे भी तुहाडा मन कित्थे आ, समझदे हो, क्योंकि मेरी वालों ठहराया नियम नहीं है पर सर्वशक्तिमान परमेश्वर की वालों ठहराया, समझते हो। तो आओ असीं अपनी अखां नूं बंद करिए, अपने बीज नूं हत्थ विच लै लो और बोलो परमेश्वर ये मेरा बीज, ये पवित्र आ, इहदे विच तू बहुत सारी आशीष दे चुका है मेरे जीवन दे भले कम्मां दे लई, मेरे जीवन दे सब कार्यां दे लई जो मैं पृथ्वी उपर जी के अपने जीवन नू तेरे साथ बिताउणा आ। और निश्चय इस बीच विच परमेश्वर तेरी सामर्थ ते तेरी आशीष आ चुकी है और मैनू बहुत सारा बोन वाला मन दे, वो मेरा पापी मन जो अज मैं सुनिया मैनू दोष लाउंदा अज मेरे जीवन चो हमेशा दे लई प्रभु यीशु मसीह दे सामर्थ दी नाम चला जाए और तेरी आशीष इस बीज विच आए। मैं तुहाडा धन्नवाद करदी हां, धन्नवाद करदा परमेश्वर, तू निश्चय मेरे बीज नूं ब्लैस कर चुके हो, आशीष दे चुके हो। आमीन आमीन। आओ असीं एक वर्शिप सॉन्ग वर्शिप सॉन्ग। परम पिता परमेश्वर जी का मैं धन्यवाद करती हूँ उन्होंने बेटे गुरु यीशु मसीह के नाम विच जो परमेश्वर जी ने अज का समा दिता, जो अज परमेश्वर जी ने वचन सिखाए, इस वास्ते मैं परमेश्वर जी का बहुत सारा धन्यवाद करती हूँ और इस भजन के लिए मैं परमेश्वर का बहुत सारा धन्यवाद करती हूँ।